ओके सो हेलो एवरीवन, वेलकम टू द डे फोर ऑफ फ्लटर। सो दिस इज लाइक द डे थ्री फॉर डेवलपिंग आवर नोट्स एप्लीकेशन एंड इन द फर्स्ट एंड सेकंड डे वी हैव ऑलमोस्ट लाइक वी आर अराउंड 60% ऑफ कंप्लीटिंग आवर यूआई, 60-70% ऑफ कंप्लीटिंग आवर यूआई एंड ऑल्सो वी आर इन we are remaining with some logic implementation and then the implementation of backend. Okay, so I hope like all of you have started up your PCs and you have started running your application into your emulator. If not, you can just start now. It will take up to like 1 minute. So let me share my screen. Okay, so here is the application which we have created till now. So in the application we have just completed. Samuel has one question, what is to be used in backend. So in the backend we are going to use Firebase. Okay, so let's just move. Oh wait a minute, I think here there is a power cut. Sorry for, I will be back in a minute. Okay, so sorry for let you waiting. So that was just a power cut. So I had to do something. So now we are going to start with our session. So like all of you, are you ready with your emulators running? Are you ready with your PCs and all? Just type in the chat. Yes. If you are in progress, just type in progress. Yes. I want to confirm that I am clearly audible and visible, as well as you all are very attentive and you all are doing the thing with me. So just type in the chat yes if you all are keeping up with me. I'm waiting all for waiting for the responses. Yes. Okay. So I think on the screen you can see my emulator. So till now, like we have just created this front end part or the UI part for the home screen. And in the home screen, we have just added a search bar and a list view for displaying the notes which we have stored. And then we have also implemented one thing, which is like the feature of adding a note. So to add a note, we have this button, a floating action button in the top. I will click on it. It will move to a new page. And in this new page, I have these two fields, one to enter a title and second to enter a note. Let's say I added a title as a note 3, and then I have added a note as a note 3. Okay, note 3. Okay, so if I click here on the top, I have a save button. If I click save, it will save the note and it will show the note here. Okay,
but there is a thing that I am adding a new note, and that note is like added in the bottom of the list. Like this is a newest note which I have added, so it should be at the top of the list. So yesterday, or like on the previous session, in the code of the home page, like when we move up here in the floating action button, so here what we are doing, we are navigating to the next page, and when the user click on the save button to save a note, we just get the note result from the next page, and then we check if there the title is empty or the note is empty. If nothing is empty, which means that user has that added some note, so we have to add that note into the list. Like I am rewriting here notes dot add result, which means that in the list add that note. But you know that this is add function. This add function of list, it adds an element in the back, in the end of the list. But what we want to add that item on the top, at the start of the list. To do this, you all know we have the insert function. So insert function requires two parameter. One is the index and the second is the data. So what we want index, like we want to insert the data in the start. So I will give the index as 0. Okay, so index 0, which means that insert this data at the start of the list. Okay, so I am going to click save. So I will open up my emulator. Okay, so it has just saved the changes. So if I now try to add a new note, let's say that note name is note 4 and note 4, and then I click save. As I click save, see the note 4. It is now added at the start of the list, not at the end. So this was just a small bug or small thing which I forgot to tell you, or I forgot to write. I just simply wrote the add function, but instead of add function, we have to write here insert function. So like we are done with the implementation of basic adding a note, like adding a note into our app. So this is was the first task. And the second task, like editing or viewing a note. And then we also have the task of deleting a note, and then we also remaining with the searching a note. Okay, so for the implementation, we will start with the implementation of searching a note. Like we have a list of notes. What we just want, we want to search the note by its title or its the note. Like if I enter in the search bar, let's say I enter note and space 4. So if I enter this keyword, so it should only display the first note, like the note which matches the string which I have passed in the search bar. So only one note matches the string, so it should only display the note. So how can we implement this? So to move with the implementation, we first have to go into the text field. So this text field is responsible for our search bar, and inside the text field we have the property of onChange. Like every time the value inside this text field is changed. Like now if I am typing A or B or C, if I'm typing A, B, C, it's just every time this is the value is changing. So every time the value is changing, this function on change, like the function on change is called. And in this on change function, we are getting a value. This value is nothing but the value inside this search bar. So this value, if I like print here value, if I do print value, okay, give a semicolon, I click saved, and if I just change here in the search bar, I write again A, so like it has printed A, B, C, A. If I just type backspace, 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 so if you can see, like it has printed A, B. So every time I'm changing a value inside the text field, it is calling this function. So what we want, if we want to search anything, we are going to search with the help of the value which is inside the text field. So we are getting the value from this onChange. We just want to use this value. हम इस वैल्यू को सिर्फ यूज करेंगे और इसे ऐसा यूज करेंगे कि भाई जो भी हम लिस्ट यहाँ पे डिस्प्ले कर रहे हैं ना, so we will use this value, we will match, okay, ke bhai ye jo value iske na text field hai aur jo hamare paas existing notes hai, hum match karenge ki kaun sa note hai jo isse match hota hai, isse match hota hai, isse match hota hai. Ab hum wo kaise karenge? Sabse pehle hum yahan pe simply main screen ko hata deta hu. Sabse pehle hum check karenge ki bhai wo value hai wo empty hai ya nahi.
अगर ये एम्प्टी होती है, अगर लिस्ट ही हमारा जो टेक्स्ट फील्ड वो एम्प्टी है, तो सर्च ही क्या करेंगे, कुछ सर्च का रिजल्ट ही नहीं बनना ना। सबसे पहले हम चेक करेंगे कि भाई वैल्यू, अगर वैल्यू, इफ वैल्यू इज नॉट एम्प्टी, इफ वैल्यू इज नॉट एम्प्टी, इफ दिस वैल्यू इज नॉट एम्प्टी देन ओनली वी आर गोइंग टू सर्च, देन ओनली वी आर गोइंग टू सर्च। अब हम सर्च कैसा करेंगे? तो ना हमारे पास ना ये है, हमारा जो भी डेटा है ना नोट्स का, वो हमने इस लिस्ट में स्टोर करके रखा है, नोट्स नाम के लिस्ट है, इसके अंदर स्टोर करके रखा है। तो हम क्या करेंगे, इस नोट्स के लिस्ट के अंदर, नोट्स नोट्स के लिस्ट के अंदर हर एक नोट्स को पकड़ेंगे ना, हर एक नोट को पकड़ेंगे और चेक करेंगे कि ऐसा कौन सा नोट है जो इससे मैच होता है। सो फॉर दिस वी हैव अ फंक्शन, फॉर दिस वी हैव अ फंक्शन इन द लिस्ट, सो इट इज कॉल्ड एज वेर, वेर फंक्शन है, इसको मेथड बोलेंगे, वेर मेथड। वेर मेथड क्या करता है, ये हर एक एलिमेंट को लेता है, हर एक एलिमेंट को लेता है, और जो भी हम उसको कंडीशन पास करेंगे कि भाई तू चेक करके टाइटल और ये वैल्यू सेम है कि नहीं, हम कंडीशन पास कर रहे हैं, हम ये पास कर रहे हैं, तो हर एक एलिमेंट को लेके वो चेक करेगा कि भाई इसका टाइटल और ये सेम है, अगर सेम है ना तो वो उसको पास, वो उसको रिटर्न करेंगे, भाई ये ले, ये चीज मेरे को मिली है, ये तेरा इट्स लाइक अ मैच फाउंड, दिस मैच आई हैव फाउंड। सो ऐसा वो हर एक एलिमेंट के लिए चेक करेगा, हर एक एलिमेंट के लिए चेक करेगा, जो जो चीज कंडीशन को ट्रू कर रही है, जो चीज कंडीशन फॉलो कर रही है, जो चीज पैटर्न फाइंड हो रही है, पैटर्न मैच हो रहा है, सो उस चीज का वो एक लिस्ट बना के, उस चीज का एक लिस्ट बना के हमको रिटर्न करेगा। तो हम इसको कैसे कर सकते हैं, हम लिखेंगे वेर। तो वेर क्या करता है, वेर एक फंक्शन लेता है, फंक्शन के अंदर एक एलिमेंट देता है, एक एलिमेंट हमको जो भी नोट का एलिमेंट है, अब मैं नोट पे होल्ड करूँ ना, बोलेगा दिस एलिमेंट इज ऑफ टाइप नोट, मतलब ये नोट्स लिस्ट का एक एक नोट लाके देगा। अब हमको चेक क्या करना है, हमको चेक ये करना है कि भाई वो जो नोट है, नोट नोट का नोट्स, नोट नहीं, ये जो एलिमेंट है, एलिमेंट इसको मैं नोट भी बोल सकता हूँ, एलिमेंट को आई कैन नेम इट एज नोट। सो आई विल चेक इफ दिस नोट, नोट का जो टाइटल है, नोट का जो टाइटल है, टाइटल को मैं चेक करूंगा कि भाई टाइटल जो है इसके इससे मैच होता है कि नहीं, जो वैल्यू यहाँ से मिल के हमारे को उससे मैच होता है नहीं, तो हम इसको कैसे कर सकते। सो इनसाइड दिस टाइटल, टाइटल इज ऑफ टाइप स्ट्रिंग, स्ट्रिंग के अंदर एक और मेथड होता है कंटेंस। कंटेंस क्या करता है, कंटेंस सर्च करता है कि भाई ये जो पैटर्न है स्ट्रिंग के अंदर, जो भी हम पैटर्न पास करेंगे वो पैटर्न उससे मिलता जुलता है कि नहीं, मतलब ये जो वैल्यू है, जो भी मैं वैल्यू इधर पास करूंगा, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ वन, यहाँ पे लिख रहा हूँ वन, तो ये क्या चेक करेगा कि टाइटल के अंदर वन प्रेजेंट है या नहीं। अगर मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ ए बी सी डी, ए बी सी डी, तो चेक करेंगे कि भाई टाइटल के अंदर ए बी सी डी है कि नहीं, अगर ए बी सी डी है टाइटल के अंदर तो वो ट्रू रिटर्न करेगा। उसने अगर ट्रू रिटर्न किया, इसका मतलब ये है कि ये जो मेरा ये जो नोट है, जो करंट नोट है, वो मेरे कंडीशन को सेटिस्फाई करता है। सो इसको हम साइड में निकाल के रख दें कि भाई दिस इज वन ऑफ द सर्च रिजल्ट। इसे हम सेकेंड नोट लेंगे, सेकेंड नोट के लिए चेक करेंगे कि टाइटल के अंदर ये चीज है या नहीं, अगर है तो बोले ठीक है ये भी सेटिस्फाई कर रहा है, इस इज ऑल्सो अनदर सर्च रिजल्ट। ऐसा ऐसा कर करके हमको बहुत सारी चीजें मिलेंगी। तो हम अभी हमको इसमें कंटेंट्स के लिए क्या चेक करना है कि भाई जो वैल्यू, जो यूजर ने वैल्यू इसके अंदर डाला है, मैंने अगर इधर ए बी सी डी डाला हो, तो इसका मतलब ए बी सी डी में वो कहाँ से मिलेंगे, ए बी सी डी मेरे को मिलेंगे ये ऑन चेंज की वैल्यू से। तो मैं लिखूंगा, मैं यहाँ पे लिखूंगा वैल्यू, तो ये चेक करेगा कि भाई इफ दिस नोट डॉट टाइटल डॉट कंटेंट्स वैल्यू, मतलब ये नोट का टाइटल के अंदर ये वैल्यू है या नहीं। अभी यहाँ पर कुछ एरर दे रहा है, ये एरर क्यों दे रहा है, क्योंकि तो भाई ये जो हमारा टाइटल है वो नलेबल टाइप का है, लेकिन हमारा टाइटल नल नहीं होना चाहिए, लाइक नल नहीं है तभी तो चेक कर पाएंगे, दो स्ट्रिंग को ही कंपेयर कर सकते हैं हम, एक नल और स्ट्रिंग को कंपेयर नहीं कर सकते। इसलिए मैं इसको यहाँ पे एक ऑपरेटर दे जाके भाई ठीक है टाइटल है जो नल नहीं होगा ऐसा, तो ये चेक चेक कर रहा है। तो ये बेसिक है कि हम सिर्फ टाइटल से भी सर्च कर सकते हैं। एक और चीज है कि हम ना उसके इससे भी सर्च कर सकते हैं, उसका जो नोट है, नोट के अंदर जो भी नोट है उससे भी सर्च कर सकते हैं। अब हमको ना मल्टीपल कंडीशन को मैच करना है, मतलब मल्टीपल मैचेस करना है, तो हम उसके लिए लॉजिकल ऑपरेटर यूज कर सकते हैं कि भाई ठीक है या तो नोट के टाइटल, मतलब ये जो वैल्यू है या तो टाइटल में है, टाइटल में है तो भी तू नोट को ले ले, और हम यहाँ पे और लिख सकते हैं, और इफ दिस नोट, इफ दिस नोट का नोट, नोट के अंदर जो नोट है, नोट के अंदर जो डेटा है, दिस डेटा कंटेन्स, दिस डेटा कंटेन्स दिस वैल्यू, इफ दिस डेटा कंटेन्स दिस वैल्यू देन दिस नोट कैन ऑल्सो बी वन ऑफ द सर्च रिजल्ट। ठीक है, यहाँ पे मैं नल वगैरह ऑपरेटर लगा देता हूँ। अभी इसमें एक और चीज आती है कि भाई मेरा जो ये है ना, ये अपर केस और लोअर केस, मतलब ये मिसमैच है,
लेकिन अगर मैं यहाँ पर सर्च बार के अंदर मैं सिर्फ NOTE पे लिखू ना, तो ये NOTE का रिजल्ट ये कैपिटल N वाला भी आना चाहिए। मतलब कि भाई ये ना केस को इग्नोर करके मेरे को सर्च रिजल्ट देना चाहिए। तो फॉर दिस थिंग आई हैव टू लाइक कन्वर्ट, आई हैव टू कन्वर्ट दिस टू वन ऑफ द केस। सो आई कैन सेलेक्ट द टाइटल है, टाइटल को ले, टाइटल को तू पहले काम कर लोअर केस में कर, फिर लोअर केस में करने के बाद तू उसके अंदर सर्च कर। सिमिलरली जो वैल्यू हम पास करेंगे वो हम लाइक ऑल कैप्स में भी दे सकते हैं उसको, हम ऐसा लाइक NOTE ऐसा भी दे सकते हैं ना उसको। इसके अंदर हम एन ये सर्च बार के अंदर मैं ऐसा भी लिख सकता हूँ NOTE वैसा। तो मेरे को ये भी वैल्यू को मेरे को लोअर केस में कन्वर्ट करना पड़ेगा। मैं लिख रहा हूँ टू लोअर केस, भी आपकी मर्जी आप उसको लोअर केस में करो या अपर केस में करो, या आपकी मर्जी, पर दोनों का जो केस है वो सेम होना चाहिए, ताकि ना हमारा जो बेस्ट रिजल्ट है वी विल गेट द बेस्ट रिजल्ट ऐसा। इसलिए सिमिलरली ये जो और है, और में हम नोट के लिए सर्च कर, यहाँ पर भी मैं लगा सकता हूँ टू लोअर केस, टू लोअर केस यहाँ पे डॉट दूंगा, एंड देन अगेन दिस वैल्यू डॉट टू लोअर केस कर सकता हूँ। यहाँ पे मेरे को लगाना है एक, अभी ये चीज क्या करती है, नोट्स डॉट वेयर एक एलिमेंट लेंगी, एक नोट को लेंगी और नोट का चेक करेंगे कि भाई उसके टाइटल मतलब दिस टाइटल के अंदर जो हम वैल्यू सर्च फील्ड में डाल रहे वो है या नहीं, या फिर इसके नोट के अंदर जो वैल्यू हम डाल रहे जो सर्च फील्ड में डाल रहे वो है या नहीं। अगर दोनों में से किसी एक में जो भी हम सर्च फील्ड के अंदर रहे वो अवेलेबल है, मतलब जो है वो नोट है एक सर्च का रिजल्ट बन सकता है। सो दिस थिंग यू कैन स्टोर इन अ वेरिएबल कॉल्ड एज सर्च रिजल्ट, सर्च रिजल्ट। सो ये जो नोट्स डॉट वेयर वेयर मेथड है हमको इटरेबल लाके देता है। तो मैं क्या करूंगा, मैं ना उसको एंड में टू लिस्ट, उसको लिस्ट में कन्वर्ट कर देता हूँ। अभी सर्च रिजल्ट पे होल्ड करूंगा तो मेरे को बोलेगा इट इज ऑफ टाइप लिस्ट ऑफ नोट। मतलब अभी जो मेरा नोट है, तो मैं अभी इसके अंदर कुछ भी डालू, इसके अंदर कुछ भी डालूंगा तो मेरे को एक सर्च रिजल्ट के लिस्ट बना के देगा, जो कि ना जो भी मैं सर्च कीवर्ड डाला उसको सेटिस्फाई करके रिजल्ट ला के देगा। अब मेरे पास लिस्ट तो आ गई कि भाई कौन सी सेटिस्फाई कहती है। अब मैं इसको डिस्प्ले कैसे करूँ, क्योंकि तो मेरा जो यहाँ पे लिस्ट व्यू है बॉटम में, लिस्ट व्यू जो है वो ना सिर्फ नोट्स को ही लेकर मैं बोल रहा हूँ कि इसके ना सिर्फ नोट्स को ही लेकर उसको डिस्प्ले कर, लेकिन मेरे को यहाँ पे सर्च जो मेरी सर्च की वैल्यू है मेरे को उसको भी डिस्प्ले करना है। फॉर दैट थिंग मैं क्या करता हूँ ना, मैं यहाँ पर जो मेरा बिल्ड मेथड है, बिल्ड मेथड के अंदर ना मैं एक चीज एक सिंपल लॉजिक लिखता हूँ कि सबसे पहले जब भी यूजर सर्च कर रहा है तो मैं सबसे पहले एक वेरिएबल बनाऊंगा, ऊपर ही स्टेट वेरिएबल बनाता हूँ मैं, इसका नाम रखूंगा बुलियन इस, इसका नाम रहेगा इस सर्चिंग। जब भी यूजर सर्च कर रहा रहेगा, जब भी यूजर सर्च कर रहा रहेगा ना, तो इसकी वैल्यू टू रहेंगे, बाय डिफॉल्ट ये फॉल्स रहेगा। सो जब भी यूजर सर्च कर रहा रहेगा मैं आऊंगा मेरे टेक्स्ट फील्ड में, जैसे यूजर की वैल्यू नॉट एम्प्टी है इसका मतलब जो है वो यूजर सर्च कर रहा है। सो मैं लिख रहा हूँ इस सर्चिंग इक्वल टू ट्रू, इस सर्चिंग इक्वल टू ट्रू, ऐसा कर दिया मैंने। उसके बाद मैं क्या किया, मेरा जो सर्च रिजल्ट है, जो मेरा सर्च रिजल्ट आया, मैं डायरेक्टली इस सर्च रिजल्ट को ना जो चीज मेरे लिस्ट को बना रही है नोट्स वेरिएबल है इसके अंदर डाल सकता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, जो सर्च रिजल्ट की जगह इसको नीचे लिख देता हूँ नोट्स इज इक्वल टू सर्च रिजल्ट, सर्च रिजल्ट। मैं इसको सेव करता हूँ, सेव करने के बाद यहाँ पे सेट स्टेट भी होगा। सो अभी हम इसको ट्राई करते हैं कि भाई ये वर्क कर रहा है कि नहीं। मैं लिखता हूँ यहाँ पर NOTE स्पेस वन, जैसे मैंने वन डाला देखो उसने जिसके अंदर वन है वही मेरे को लाके दिया, या फिर टू डाल रहा हूँ तो वो रेड टू नाम का कुछ है नहीं इसलिए कोई डिस्प्ले नहीं कर रहा है, बट ये कुछ और मैसेज दिखा रहा है। हम इसको कैसे चेंज कर सकते हो देखेंगे, थ्री डाल रहा हूँ थ्री के लिए भी नहीं, फोर डाला फोर के लिए भी नहीं, ऐसा क्यों? जबकि मैं वापस से अगर रन करूँ मेरे ऐप को तो यहाँ पे नोट वन भी है नोट टू भी है, लेकिन मैं यहाँ पे नोट वन कर रहा हूँ, वन के बाद मैं वापस से टू डाल रहा हूँ ना, तो मेरे को रिजल्ट दिखा नहीं रहा है। क्यों? क्या हम क्या कर रहे हैं, जो हमारा ओरिजिनल नोट्स जो यूजर ने सेव करके रखा था उसी नोट्स को ओवरराइड कर दे, उसी नोट्स के अंदर सर्च रिजल्ट आ रहे। अभी हमारे पास नोट्स के अंदर सिर्फ सर्च रिजल्ट ही बचा, अभी वो जो सर्च रिजल्ट है ऑलरेडी मॉडिफाइड है, उसके अंदर हम वापस से सर्च नहीं कर सकते। तो इसलिए हम ना
जो चीज हमने लिखे नोट्स इक्वल टू सर्च रिजल्ट, अगर हम ये करेंगे ना, हमारा जो पूरा डेटा था वो डेटा पूरा ओवरराइड हो जाएगा, उड़ जाएगा। तो उससे अच्छा हमको क्या करना है ना, हमको यहाँ पर बिल मेथड के अंदर एक लिस्ट ऑफ नोट बनाना है, एक वेरिएबल बनाना है जो कि हमारे नोट्स को स्टोर करेंगे, लिस्ट ऑफ नोट। इसका नाम हम रखेंगे नोट्स, एंड दिस दिस विल बी एट दिस मोमेंट एट द स्टार्ट इट विल बी इक्वल टू दिस, इट विल बी इक्वल टू दिस। सो जो हमारा स्टेट वेरिएबल जो हमने नोट्स बनाया था, मैं क्या करता हूँ, मैं इसको रीनेम करता हूँ ऑल नोट्स। सो दिस स्टेट वेरिएबल इट विल स्टोर ऑल द नोट्स ऑफ द यूजर, एंड दिस नोट्स it will take the notes like either, like मैं यहाँ पे एक और कंडीशन डाल सकता हूँ, if I am searching मतलब if the user is searching is true, तो ये जो notes है ना, notes के अंदर तो ना ये जो variable है list of notes, तो इसके अंदर ना search result को डाल सकता है। इसके अंदर मैं बोला इसके अंदर ना तू search result को डाल सकता है। search result हमको कहाँ से मिलेगा, for search result I can get this search result from this line। मैं इसको कॉपी करके यहाँ पे पेश कर सकता हूँ, कॉपी पर पेश किया, यहाँ पे जो नोट्स है नोट्स ये जो वैल्यू रहेंगी हमारा सर्च कंट्रोलर डॉट वैल्यू, सर्च कंट्रोलर डॉट वैल्यू, एंड यहाँ पे आएगा नल वेल ऑपरेटर टू लोअर केस में। अच्छा ये यहाँ पे टेक्स्ट आता है, सॉरी सर्च कंट्रोलर डॉट टेक्स्ट, एंड देन सेम यहाँ पे भी हमारा आएगा सर्च कंट्रोलर डॉट टेक्स्ट। ये जो हमारा नोट्स है, हमने नोट्स की वेरिएबल का नाम चेंज करके ऑल नोट्स कर दिया, तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ ऑल नोट्स, मैं करूँगा सेव। तो ये क्या करेगा, सबसे पहले ही बिल्ड के अंदर आते ही चेक करेगा इफ यूजर इज सर्चिंग, इफ द यूजर इज सर्चिंग, द यूजर इज सर्चिंग इट विल स्टोर द सर्च रिजल्ट इन टू दिस वेरिएबल कॉल्ड एज नोट्स, इफ द यूजर इज नॉट सर्चिंग else इफ द यूजर इज नॉट सर्चिंग I will store only the all notes. I will store all notes into this variable called as notes. And then is notes के अंदर यहाँ पे ये error क्यों दे रहा है? Okay, मेरे को ना ये notes को बाहर define करना पड़ेगा, बाहर define करके मैं इसको अंदर use करूँगा। तो मेरे को इस if के बाहर मैं notes लिखूँगा, and then इसको मैं ऐसा करूँगा ताकि वो उसके scope के अंदर आ जाए। ठीक है, अब यहाँ के सब एरर हट चुके हैं, अब मैं करूँगा सेव। ठीक है, तो जब भी हम बिल्ड मेथड के ना, जब भी हम हमारा यूआई बिल्ड करने आएंगे, हम सबसे पहले चेक करेंगे कि भाई यूजर जो है सर्च कर रहा है कि नहीं। कहाँ से पता चलेगा, हमें पता चलेगा इस सर्चिंग नाम के वेरिएबल से कि हमने यहाँ पर लिखा है इफ एनी वैल्यू इज चेंज इन टू द टेक्स्ट फील्ड एंड दैट वैल्यू इज नॉट एम्प्टी, दिस मीन्स द यूजर इज सर्चिंग। And if this value is empty, this means the user is not searching. So I will set is searching to false. मैं इस where search result को यहाँ से हटा सकता हूँ और इस को भी हटा सकता हूँ। मैं क्या करूँगा, मैं सिर्फ use करूँगा इस property को on change को set करने के लिए कि भाई user search कर रहा है कि नहीं। अगर user search कर रहा है, मैं बोल रहा हूँ ठीक है user search कर रहा है, इस searching को रोक कर, और बोल रहा हूँ set state क्या करेगा, मेरे build method को वापिस से call करेगा, मैं बिल्ड मेथड जो है वापस से कॉल होगा। तो बिल्ड मेथड के अंदर सबसे पहली चीज है भाई चेक करेगा अगर यूजर सर्च कर रहा है कि नहीं। मैंने अभी जस्ट सर्च को ट्रू किया, सर्च को ट्रू करते हुए क्या करेगा, नोट्स के अंदर जो भी हमारा यूजर ने सर्च के लिए जो वैल्यू डाला है वो यहाँ पे उठाएगा सर्च कंट्रोलर, इसका कंट्रोलर है उसका टेक्स्ट उठाएगा, एंड देन उसके टेक्स्ट से वो मैच करेगा कि भाई ऐसा कौन सा नोट है जो इस चीज को मैच करता है, तो उसके अंदर ये वैल्यू कंटेन करती है ऐसा, वैसा फाइंड करके उसको लिस्ट में कन्वर्ट करेगा, एंड देन इस लिस्ट को वो नोट्स वेरिएबल पे स्टोर करेगा। तो हम इस नोट्स वेरिएबल को यूज करके हमारा लिस्ट व्यू के अंदर हम इस नोट्स को यूज करके हमारा यूआई बनाते कि भाई जो भी इसकी लेंथ रहेगी वो नोट्स की लेंथ रहेगी, मतलब जितना सर्च रिजल्ट है उसकी उतनी लेंथ रहेगी, एंड देन हर एक एलिमेंट को पकड़ के वो जो हमारा नोट कार्ड है, एक कार्ड के अंदर जो कि हमारा नोट का टाइटल है उसका डिटेल है वो बनाता है। अब मैं इसको सेव करता हूँ, एक बार मैं इसको हॉट रिस्टार्ट कर देता हूँ।
अभी हम देखेंगे, स्टार्ट हो चुका है। ठीक, अभी हमारे इसके अंदर सिर्फ दो ही नोट हैं। अब मैं इस पर टैप किया, मैं यहाँ पे लिखा नोट वन, नोट वन लिखते ही जो मेरा नोट टू था वो गायब हो गया। अब मैं इसको बैकस्पेस करता हूँ, जैसे बैकस्पेस किया उसने मेरे जो पूरे रिजल्ट है वो ला के दिया। मैं लिखता हूँ नोट टू इफ नोट टू ला के दिया। अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ ए बी सी डी, सो ए बी सी डी से मैचिंग कुछ भी नहीं है, लेकिन जहाँ पे जो मेथड मेरे को जो भी मैसेज दिखा रहा है कि यू हैवन एडेड अ नोट, ये क्यों दिखा रहा है? क्योंकि हमने हमारा जो नोट्स है वो एम्प्टी हो जा रहा है। लेकिन अगर एम्प्टी हो जा रहा है तो ये दिखा, लेकिन ये तभी दिखा जब यूजर सर्च नहीं कर रहा है। जब भी यूजर सर्च कर रहा होता है ना, सर्च यूजर कर रहा होता है, तो उसको और जब भी ये लिस्ट एम्प्टी होती है तो हमको एक और चीज दिखानी पड़ती है ना, इफ नोट्स डॉट इज एम्प्टी। सो इसके अंदर मैं यहाँ पे लिखता हूँ इफ द यूजर इज सर्चिंग, if the user is searching, if the user is searching, show a text that not found, else show that you have not pressed. So अभी मैं सर्च कर रहा हूँ तो मेरे को सर्च रिजल्ट के अंदर एम्प्टी रिजल्ट आया, तो उससे मेरे को शो किया कि नोट नॉट फाउंड। अभी यहाँ पे देखो ए डाला नहीं आया, एन डाला तो सब आया, नोट वन डालता हो तो, क्योंकि नोट वन स्पेस नहीं डाला हो तो नोट वन है, यहाँ पे स्पेस है, नोट वन स्पेस करके डाला तो मेरा रिजल्ट आ गया। तो दिस इज द सिंपल वे विच यू कैन इम्प्लीमेंट अ सर्चिंग फंक्शन। सो सबको ये चीज मतलब थोड़ा बहुत समझ में आएगी कि नहीं कैसे करते हैं। मैं अभी एक बार सिंपली बस एक गो थ्रू करता हूँ कि हमने इसको कैसे इम्प्लीमेंट किया। सब बताओ कि कुछ डाउट है या क्या क्या, कहीं पर कुछ चीजें जो समझी नहीं है। किसी को कुछ डाउट है क्या कि भाई ये कैसे काम कर रहा है सर्च? सर्च का एकदम सिंपल है, हमें कब पता चलेगा वो जो सर्च कर रहा है? जब इस चीज के अंदर कुछ वैल्यू रहेगी। अब वो हमें कैसे पता चलेगा? वो हमें पता चलेगा यहाँ पर जो हमारा टेक्स्ट फील्ड है, टेक्स्ट फील्ड के अंदर ऑन चेंज प्रॉपर्टी है। जब भी इसके अंदर के कुछ वैल्यू चेंज होती है तो हम देखेंगे, ठीक है वैल्यू चेंज हुई है, इसका मतलब जो है कि भाई या तो यूजर सर्च कर रहा है या तो नहीं कर रहा है। सर्च कब करेगा? तो वैल्यू उसके अंदर कुछ है, अगर इसके अंदर कुछ एम्प्टी वैल्यू है मतलब मैं ए लिख के कट किया, मतलब एम्प्टी वैल्यू है, मतलब यूजर कुछ सर्च नहीं कर रहा है, तो मतलब इस सर्चिंग अब ये फॉल्स हो जाएगा। अगर मैं यहाँ पर ए डाला, इसका मतलब यूजर सर्च कर रहा है, तो इस सर्चिंग ट्रू हो जाएगा, इस सर्चिंग वैल्यू ट्रू हो जाएगी। उसके बाद मैं बोलता हूँ सेट स्टेट कर, देखो ये इफ इफ और एल्स के बाद सेट स्टेट है, मतलब ये दोनों में से कुछ ना कुछ एक एग्जीक्यूट होगा, उसके बाद सेट स्टेट कॉल होगा। जैसे ही सेट स्टेट कॉल हुआ वो ऊपर जाएगा बिल्ड मेथड पे, जो हमारा यूआई को बिल्ड करता है उसके अंदर रन करना चालू होता है। उसके अंदर हमने पहले चीज क्या लिखी है कि भाई अगर यूजर कुछ ना कुछ सर्च कर रहा है, अगर सर्च कर रहा है तो उसका जो भी सर्च रिजल्ट है, जो लॉजिक है जिसको मैं हाईलाइट किया हूँ, जो लॉजिक है हमारा डिपेंडिंग अपॉन द वैल्यू इनसाइड द टेक्स्ट फील्ड, inside this search bar, inside this search field, depending upon this value, जो जो नोट इस जिस वैल्यू को सेटिस्फाई करते हैं, इस सर्च को मैच पैटर्न को मैच करते हैं, उसका एक लिस्ट बना के लाके देगा, उसका लिस्ट बना के लाके देगा, उसको हम नोट्स नाम के वेरिएबल में स्टोर कर रहे हैं, नोट्स नाम के वेरिएबल में स्टोर कर रहे हैं। उसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ, वो नीचे जाएगा, नीचे जाके अपना स्कैफोल्ड बनाएगा, ऐप बार बनाएगा, एंड देन ये सब सर्च फील्ड बनाएगा। उसके बाद नीचे आएगा, यहाँ पर लिस्ट व्यू बिल्डर में आएगा। लिस्ट व्यू बिल्डर में हम क्या यूज करें, वी आर यूजिंग दिस नोट्स, जो नोट्स यहाँ पर हमारा जो बन रहा है, यहाँ पर जो हमारा सर्च रिजल्ट को लेकर बन रहा है, उस नोट्स को यूज करके यूआई बना रहा है। अगर अगर यहाँ पे इस सर्चिंग फॉल्स होता तो हमारे नोट्स के अंदर वैल्यू क्या जाती है, हमारे नोट्स के अंदर वैल्यू जाती है ऑल नोट्स की, मतलब जितना भी नोट्स यूजर ने स्टोर करके रखा है ऑलरेडी, पहले से उसका स्टोर है, वो वैल्यू दिखाएगा। सो ठीक है, अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ ए लिखा, मतलब ए से कुछ पैटर्न फाइंड नहीं हुआ, ए से कुछ भी ऐसी चीज जो कि ए को ए उसके अंदर वैल्यू है ही नहीं, ऐसा कोई नोट ही नहीं है जिसके अंदर ए वैल्यू है, तो ये जो चीजें सर्च रिजल्ट एम्प्टी हो जाएंगी। तो यहाँ पे जो नोट्स है, नोट्स की लिस्ट एम्प्टी हो जाएंगी। और मैं यहाँ पे नीचे एक चीज लिखा हूँ, अगर नोट्स नोट्स एम्प्टी है तो तू एक टेक्स्ट दिखा, एक एक्सपांडेड सेंटर के अंदर एक टेक्स्ट दिखा। टेक्स्ट के अंदर ही मैंने एक और कंडीशन लिखा हो कि अगर भाई बंदा सर्च कर रहा है, अगर बंदा सर्च कर रहा है तो लिख नोट नॉट फाउंड,
बंदा सर्च नहीं कर रहा, इसका मतलब यह है कि बंदे ने एक भी नोट ऐड ही नहीं किया, मतलब उसने पूरे ऐप में नोट ही ऐड नहीं किया ऐसा। तो ये था हमारा सिंपल लॉजिक सर्चिंग का। सबको ये समझा है कि नहीं फटाफट? यस नो यस नो। कुछ डाउट है तो आप डाउट भी पूछ सकते हो। किसी को कुछ डाउट है कि मैं अभी तक सर्च का थोड़ा बहुत समझा, थोड़ा बहुत ऊपर से गया? एक बहुत ही सिंपल लॉजिक है, आप खुद से अगर समझने की, खुद से ट्राई करने के, लिखने के ट्राई करेंगे ना, तो आपको इजीली समझ में आएगा कि हमने यहाँ पर किया क्या है। एक सिंपल जो मैं चीज लिखा था, ये जो है दिस इज रिस्पॉन्सिबल फॉर फाइंडिंग अ नोट्स, फाइंडिंग द लिस्ट ऑफ नोट, फाइंडिंग द नंबर ऑफ नोट विच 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 सेटिस्फाई द कंडीशन, विच विच लाइक सेटिस्फाई द सर्च, विच सेटिस्फाई द सर्च टेक्स्ट। ठीक है, सो ये इतना समझाएगा सबको नोट्स की सर्चिंग कैसे काम करती है। और इसके बाद हम मूव करेंगे कि हम एक नोट, मतलब नोट को कैसा व्यू करें। वो फटाफट फटाफट रिप्लाई कर दो। सब है? हेलो हेलो हेलो, आई एम ऑडिबल? समझा? ओके। हमारा जो सर्चिंग का पार्ट था ये इतना ही। अब सर्चिंग में इससे ज्यादा हम कुछ और कर भी नहीं सकते, बस जो भी पैटर्न है वो पैटर्न के हिसाब से सर्च रिजल्ट लाके डिस्प्ले कर दिया। तो सर्चिंग का इम्प्लीमेंटेशन खत्म हो गया। अब हमारे जो चीज बची है वो क्या बची है? वो एक है कि नोट को व्यू करना, उसको एडिट करना, उसको डिलीट करना। तो ये चीज, ये काम मैंने क्या किया, ये काम को मैंने नेक्स्ट पेज पे मूव किया। तो अगर मैं आपको हमारा डिजाइन दिखा दूं, कि है मेरा फिगमा, मैं ओपन करता हूँ फिगमा पे। तो फिगमा पे हमारे पास 3 पेज बनने वाले थे। एक था हमारा होम पेज, होम पेज हमने बना दिया कि भाई सर्चिंग हो रही हो ना हो रही हो, नोट्स है ना है, इतना सब दिखा रहे हैं। देखो मैं बोला नोट्स नॉट फाउंड, अगर कुछ नोट्स नहीं है सर रिजल्ट नहीं तो ये प्रिंट कर, अगर कुछ सर्च कर रहे हैं तो उसके हिसाब से नोट दिखा दे, वैसा हमारा ये पार्ट हो चुका है। एंड देन जो हमारा ऐड नोट, नोट को ऐड करने का पार्ट, ये भी हमने कंप्लीट कर दिया है। अब जो हमारा पार्ट बचा है वो ये है व्यू नोट, मतलब एक नोट की पूरी डिटेल व्यू करना, प्लस नोट को हमें एडिट करना है, नोट के अंदर कुछ चेंजेस करना है वो करना है, प्लस डिलीटिंग अ नोट। सो तीन तीन चीजें हम एक पेज के अंदर डालने वाले। सो अब हम उस पे मूव करते हैं। इसका जो डिजाइन है, इसका यूआई डिजाइन है, ये जो हमारा एड नोट का पेज है उसका जैसा ही सिंपल एकदम, कि भाई यहाँ पर ऐप बार में एक सेव बटन रहेगा, यहाँ पर बैक बटन की जगह एक डिलीट बटन रहेगा, एंड देन यहाँ पर 2 टेक्स्ट फील्ड रहेंगे। पहले में हमारा नोट का टाइटल रहेगा एंड देन सेकंड में हमारा नोट। सो हमारे ऐड नोट का पेज था, ऐड नोट के पेज के अंदर मैं दिखाऊं तो यहाँ पे जो वैल्यू है, यहाँ पर पहले से कुछ वैल्यू बाय डिफॉल्ट कुछ वैल्यू नहीं थी, पर जब हम इस नोट पेज के अंदर जाएंगे तो पहले से उसके अंदर वैल्यू रहेंगी। लाइक पहले से उसके अंदर जो नोट, जिस नोट के ऊपर मैं क्लिक करूंगा उस नोट की वैल्यू यहाँ पर फील्ड के अंदर ऑलरेडी एंटर रहेंगी। बस इतना ही चेंजेस है। एंड देन हम यहाँ पर सेव बटन और डिलीट बटन, हम डिलीट बटन एक्स्ट्रा ऐड कर रहे हैं। सेव बटन तो हमारा पहले ऐड नोड पेज के जैसा ही है, तो उसका यूआई का लुक, लुक एंड फील जो भी कोड रहेगा वो थोड़ा बहुत असेंबल, इट विल रिसेंबल दिस ऐड नोड पेज। ठीक है, तो भी अभी हम सीधा मूव करते हैं कि भाई इसको कोड कैसे करेंगे। सो आई विल क्रिएट अ न्यू फाइल फॉर दिस। तो पेजेस के अंदर आई विल राइट क्लिक एंड आई विल क्रिएट अ न्यू फाइल व्हिच इज एंड विल नेम इन एट नोट पेज डॉट आर्ट। ओके, इस नोट पेज के अंदर मैं एक स्टेटलेस विजेट बना देता हूँ। एस टी एल लिखो, आपको ये हिंट दे देगा फर्दर स्टेटलेस विजेट का। एंड इस पे क्लिक करो, यहाँ पे आपको पलेगा इस क्लास का नाम, तो मैं नाम दे रहा हूँ नोट पेज, नोट पेज। ओके, एंड देन यहाँ पे मेरे को बोलेगा इंपोर्ट करो, मतलब मैं स्टेटलेस विजेट के ऊपर, स्टेटलेस विजेट के ऊपर माउस लेके आता हूँ, कंट्रोल डॉट दबाता हूँ, एंड देन ये बोलेगा इंपोर्ट लाइब्रेरी मटेरियल डॉट आर। ठीक है, सेव, ये दबा के मैं कर दूंगा सेव। यहाँ पे जो भी कोड है, जो हमारा एड
एड नोट पेज का कोड है, इसके जैसा ही सेम सिंपल इसके जैसा ही रहेगा, तो मैं इसको कॉपी पेस्ट भी कर सकता हूँ। तो अब हम थोड़ा टाइम बचाने के लिए इसको कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे लिया जो मेरा स्कैफोल्ड है, बिल्ड मेथड के अंदर पूरा स्कैफोल्ड यहाँ से स्टार्ट होता है, यहाँ सेमी कॉलन पे खत्म होता है। इसको मैं कॉपी दबाया, नोट पेज के अंदर आया, और जो मेरा कंटेनर लिखा हुआ है मैं इसको हटा के कंट्रोल बी पेस्ट कर दिया। ठीक है, तो यहाँ पे मेरे को थोड़ा सा एरर दे रहा है। अभी हमें इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, हमारा जो पेज है उसके अंदर बेसिकली दो टेक्स्ट फील्ड होने वाले, तो दो टेक्स्ट फील्ड के लिए दो कंट्रोलर है, जो कि हमने एड नोट पेज के अंदर भी यहाँ पे दो कंट्रोलर बनाए थे। तो मैं सेम वही कंट्रोलर कॉपी पेस्ट ले सकता हूँ। कॉपी किया मैंने, यहाँ पे नोट पेज के अंदर जाके मैं यहाँ पर मैं पेस्ट कर दिया। ठीक है, ये बोल रहा है कॉन्स्टेंट हटा दो, ठीक है हटा दिया मैंने कॉन्स्टेंट को। अब मैं दबाया सेव, तो यहाँ पे बस एक ही एरर है जो कि यहाँ पे नोट के ऊपर है। मैं यहाँ पे क्विक फिक्स दबाऊंगा, बोलेगा इंपोर्ट कर पैकेज नोट्स एप मॉडल्स नोट। तो मेरे को नोट का मॉडल को इंपोर्ट करना पड़ेगा, यहाँ पे इसने इंपोर्ट कर दिया, अब ये मेरा बन गया। अब मैं इसको करूँगा सेव, मेरा नोट पेज जो कि जैसा मेरा एड नोट पेज दिखता था वैसा ही सेम है। तो मैं बस उसके इसको बस फिलहाल कॉपी पेस्ट किया हूँ। सो अभी मेरे को क्या करना है, मेरे को नेविगेट करना है, मेरे को नेविगेट करना है फ्रॉम होम पेज, फ्रॉम दिस होम पेज टू नोट पेज। सो नेविगेशन के लिए मेरे को सबसे पहले जाना पड़ेगा मेरा लिस्ट व्यू के अंदर। लिस्ट व्यू के अंदर मेरा जो कार्ड है, कार्ड के अंदर मेरा लिस्ट स्टाइल है, लिस्ट स्टाइल के अंदर ऑन टैप फंक्शन, मतलब मैं इस पे टैप करूँ, इस नोट पे मैं टैप करूँ तो क्या होना चाहिए, मुझे नेविगेट करना है। और दिस मैं आपको पिछले सेशन में बताया था नेविगेशन के लिए वी यूज नेविगेटर। सो आई विल राइट द कोड फॉर नेविगेशन, नेविगेटर डॉट पुश, नेविगेटर डॉट पुश। सो इट विल पुश अ न्यू पेज ऑन टू माई स्क्रीन, इट विल पुश अ न्यू पेज ऑन टू माई स्क्रीन। अब वो स्क्रीन, वो पेज कौन सा रहेगा, सो उसके लिए उसका रूट बताना पड़ेगा। सो दैट रूट वुड बी अ मटेरियल पेज रूट, मटेरियल पेज रूट। एंड मटेरियल पेज रूट के अंदर एक बिल्डर होता है, बिल्डर जो कि कॉन्टेक्स्ट लेता है, कॉन्टेक्स्ट लेता है, एंड देन इट रिटर्न्स द पेज विच यू वांट टू शो। उसका नाम क्या दिया हमने, हमने उसका नाम दिया है नोट पेज, उसका नाम हमने दिया है नोट पेज। इतना ही है बस, मैं यहाँ पे दूंगा सेमी कॉलन, इतना सा कोड है बस नेविगेट करने के लिए फ्रॉम वन पेज टू सेकेंड पेज। अब मैं दबाऊंगा सेव, मैंने सेव दबा दिया। मैं ट्राई करता हूँ इस पर टैप करने को, मैंने इस पे टैप किया, इस समय को देखो न्यू पेज पे मेरे को ला के दिया। अब जैसे मैं डिजाइन देखता हूँ, डिजाइन इस नोट पेज के अंदर जैसे ही मैं यहाँ पे टैप करूँ, यहाँ पे टैप करूँ स्क्रीन खुल रही है। लेकिन ये स्क्रीन के अंदर ना ऑलरेडी ये जो मेरा टेक्स्ट फील्ड है, दो टेक्स्ट फील्ड है, इसके अंदर पहले से वैल्यू भरी होनी चाहिए। क्या भरी होनी चाहिए, जिस नोट पे मैं टैप कर रहा हूँ उस नोट की वैल्यू, उस नोट की वैल्यू पहले से यहाँ पर टाइटल में और नोट में भरी रहनी चाहिए। तो मेरे को क्या करना है, मेरे को नेविगेशन पे जब मैं नेविगेट कर रहा हूँ वन पेज टू सेकंड पेज, मेरे को इस वैल्यू को भी पास करना है। ये डेटा है, जो डेटा इस स्क्रीन से नेक्स्ट स्क्रीन पे पास करना पड़ेगा। विदाउट पासिंग आई कैन नॉट गेट द डेटा ओवर हियर, ऐसा ही मेरे को डेटा मतलब इम्पोर्ट करके डेटा नहीं मिल सकता, ना ही मैं ऐसा डायरेक्टली इस पेज के अंदर जाके लिख दूँ कि भाई यहाँ पे मैंने लिस्ट में नाम लिखा था, यहाँ पे मैंने यहाँ पे लिखा था, वेरिएबल का नाम था मेरा ऑल नोट्स। मैं यहाँ पे ऑल नोट्स यूज नहीं कर सकता, मैं यहाँ पे लिख दूंगा ऑल नोट्स, ऑल नोट्स। तो मेरे कुछ बता ही नहीं रहा, मैं इसको होवर करूंगा, बोलेगा अनडिफाइंड नेम ऑल नोट्स, मतलब मैं डायरेक्टली उसको एक्सेस नहीं कर सकता, मेरे को उसको पास करना पड़ेगा। अब मैं पास कैसे कर सकता हूँ, सो मैं जो मेरा नोड पेज है ना वो एक क्लास है, वो क्लास के अंदर कुछ डेटा चाहिए, कुछ बाहर से कुछ डेटा चाहिए। फॉर दैट थिंग आई कैन गेट द डेटा, आई कैन गेट द डेटा यूजिंग कंस्ट्रक्टर, यूजिंग दिस कंस्ट्रक्टर। सो हमारा कंस्ट्रक्टर है नोट पेज का, वो हमने यहाँ पे लिखे। तो कंस्ट्रक्टर ऑलरेडी जब हम स्टेटलेस विजेट बनाते हैं, ऑलरेडी वो कंस्ट्रक्टर बना देता है, उसके अंदर एक वो पैरामीटर दे देता है की का। तो विद दिस की पैरामीटर, विद दिस की पैरामीटर आई ऑल्सो वॉन्ट वन, आई ऑल्सो वॉन्ट पैरामीटर, आई ऑल्सो वॉन्ट वन थिंग विच इज द नोट, मतलब मुझे यहाँ से यहाँ पर एक नोड को पास करना है, एक नोड को पास करना है। सो इन दिस कंस्ट्रक्टर वन पैरामीटर वुड बी माई नोट, सो आई विल राइट दिस पैरामीटर नोट, नोट। एंड देन मुझे क्या करना है, इस नोट को ना, इस नोट को ना यहाँ पे एक ये बना देगा वो, यहाँ पे एक
ऐसा यहाँ पे एक वेरिएबल होगा नोट, नोट का। सो मेरे को ये नोट के अंदर, ये नोट के अंदर इस जो वैल्यू यहाँ से कंस्ट्रक्टर से आ रही है उसके अंदर डालना है। सो हमने जब ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग पढ़ा था टाट में, हम उसको एक शॉर्टकट वे में भी कर सकते। इसके लिए मैं डायरेक्टली यूज कर सकता हूँ, आई कैन डायरेक्टली यूज दिस डॉट नोट। सो दिस डॉट नोट, दिस डॉट नोट, सॉरी मैं इसको हटा दिया था। आई विल डायरेक्टली यूज दिस डॉट नोट। दिस डॉट नोट क्या करेगा, दिस डॉट नोट लेगा जो वैल्यू है, यहाँ से लेगा और यहाँ पे डाल देगा, यहाँ से लेके यहाँ पे डाल देगा। सो इट इज गिविंग सम एरर, इट इज कॉलिंग दैट दिस पैरामीटर नोट कांट हैव नल वैल्यू। ठीक है, पैरामीटर नोट कैन नॉट हैव नल वैल्यू, क्यों? क्योंकि हमने नोट को नॉन नलेबल लिखा है। इसका मतलब जो है, जो पैरामीटर है उसको हमें रिक्वायर्ड बनाना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे क्विक फिक्स दबाता हूँ ना, तो मेरे को बोलते हैं ऐड रिक्वायर्ड कीवर्ड, मैं लिख देता हूँ ऐड रिक्वायर्ड कीवर्ड। तो यहाँ पे उसने क्या बोला कि भाई जो मेरा नोट पेज है, नोट पेज का कंस्ट्रक्टर है, वो दो चीज लेगा, एक रहेगा की, एक रहेगा नोट। जो नोट रहेगा वो रिक्वायर्ड रहेगा, मतलब जब भी हमको नोट पेज पे जाना है ना, आपको एक नोट को पास करना ही पड़ेगा। सो अब मैं होम पेज पे जाऊँ, होम पेज पे जाओ, होम पेज पे मेरे को देखो एरर दिखा रहा है, रेड रेड दिखा रहा है। अब यहाँ पे एरर है मेरा लाइन नंबर 134 पे। यहाँ पे होवर करूंगा तो यहाँ पे बोल रहा है द नेम्ड पैरामीटर नोट इज रिक्वायर्ड, कि भाई इस पेज को नोट चाहिए। अपने को नोट यहाँ से यहाँ पास करना है। तो नोट कहाँ से मिलेगा, नोट मुझे मिलेगा जो मेरा नोट्स का लिस्ट है, लिस्ट ऑफ नोट, लिस्ट ऑफ नोट एट दैट इंडेक्स, एट दैट इंडेक्स। सो यहाँ पे मैं लिखूंगा नोट। सो इन दिस नोट आई विल पास द नोट, आई विल पास द नोट एट द इंडेक्स। सो इट्स नोट्स के अंदर जो इंडेक्स पे मैं टैप किया, अगर मैं फर्स्ट इंडेक्स पे टैप कर रहा हूँ, जीरो इंडेक्स पे टैप कर रहा हूँ, तो मेरे को जीरोथ नोट, जीरोथ इंडेक्स वाला नोट मेरे को ला के देगा और ये पास करेगा। अब मैं इस इंडेक्स, मैं फर्स्ट इंडेक्स पे टैप कर रहा हूँ, तो फर्स्ट इंडेक्स वाला नोट जो भी है वो यहाँ पे मेरे को पास करके देगा। अब मैं करता हूँ सेव, ठीक है। सो मैं ये काम कर लिया। अब मैं यहाँ पे टैप करूंगा, टैप करने के बाद भी मेरे को सेम रिजल्ट दिखा रहा है। क्यों दिखा रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पर कुछ चेंज किया ही नहीं। हमने यहाँ पर बस क्या किया, हमने यहाँ पर बस डेटा एक्सेप्ट किया, डेटा हमने बस लिया। अब मेरे को इस डेटा को यूज करना है। मैं डेटा को यूज कैसे करना है, कि मेरा जो ये टाइटल का टेक्स्ट फील्ड है, इसके अंदर ऑलरेडी जो मैं नोट पास कर रहा हूँ उसका टाइटल आना चाहिए। अब हम वो कैसे कर सकते हैं, हम जाएंगे बिल्ड मेथड के अंदर। बिल्ड मेथड के अंदर जो हमारा टाइटल का कंट्रोलर है, टाइटल का कंट्रोलर है, उसके अंदर का जो टेक्स्ट है, उसके अंदर का टेक्स्ट है उसको सेट करना है हमको। मैं लिखूंगा टाइटल कंट्रोलर डॉट टेक्स्ट, टाइटल कंट्रोलर के टेक्स्ट को मेरे को सेट करना है किससे, जो नोट मेरे को मिल रहा है, जो नोट मेरे को होम पेज से मिल रहा है उसके टाइटल से। सो आई विल राइट टाइटल कंट्रोलर डॉट टेक्स्ट इक्वल टू नोट डॉट टाइटल, नोट डॉट टाइटल। अब यहाँ पे मेरे को एरर दे, जो टाइटल है वो एक नलेबल टाइप का है। सो मैं इसको ये देखता हूँ क्वेश्चन एक्सक्लेमेशन मार्क के, भाई ठीक है नल नहीं होगा। एंड देन अगेन सेम थिंग आई हैव टू डू दिस फॉर दिस नोट। मैं टाइटल के लिए तो कर लिया, अब मेरे को नोट के लिए भी करना है। तो मैं इसको कॉपी पेस्ट करके यहाँ पर नोट कंट्रोलर लिखूंगा, नोट कंट्रोलर डॉट टेक्स्ट, सेट दिस नोट कंट्रोलर के टेक्स्ट को नोट डॉट नोट, नोट डॉट नोट। मैं करता हूँ सेव। अब मैं वह फिर से बैक स्पेस जाता हूँ। अब मैं नोट वन वाले को टैप कर रहा हूँ, इसको टैप किया, उसने न्यू पेज खोल लिया। न्यू पेज के अंदर मैंने नोट वन का जो डेटा है उसको डाल दिया, टाइटल के ना टाइटल डाला, नोट के नोट डाला। सेम थिंग इफ आई गो फॉर दिस नोट टू, मैं इस पर टैप किया तो इससे नोट टू ले लिया, और दिस इज नोट टू, जो उसका नोट और टाइटल वो है वो उसको पास कर लिया। मेरा जो सिंपल काम था वो यहाँ से यहाँ डेटा पास करना था वो हमने कर लिया, और पास करने का उसको यूज भी करना था वो हमने यूज भी कर लिया। सो ये था मेरा एक सिंपल इम्प्लीमेंटेशन। अब मेरा जो नेक्स्ट थिंग बचा है इस पेज के अंदर बचा है वो है एक डिलीट बटन एंड देन सेव बटन पे मेरे को क्या करना है वो मुझे बचा है। अब डिलीट बटन में कैसे ला सकता हूँ, डिलीट बटन में यहाँ रहेगा ऐप बार में। तो ऐप बार कहना जो सबसे लेफ्ट मोस्ट, जो सबसे फर्स्ट बटन होता है उसको हम कहते हैं लीडिंग, उसको हम कहते हैं लीडिंग। सो लीडिंग जो है, लीडिंग एक विजेट होता है। सो यहाँ पर मुझे एक बटन डालना है। सो मैं बटन का नाम, बटन कैसे डाल सकते हैं हम, सो दिस बटन वुड बी एन आइकन बटन। सो आई विल यूज आइकन बटन विजेट, इनसाइड दिस आइकन बटन विजेट आई विल पास द आइकन, आइकन का नाम है आइकन्स डॉट डिलीट, डिलीट वाला आइकन।
एंड देन यहाँ पे इसका ऑन प्रेस पैरामीटर भी होगा जिसको हम फिलहाल के लिए एम्प्टी रखेंगे, मतलब जो फंक्शन है वो एम्प्टी रहेगा। तो यहाँ पे देखो डिलीट का बटन भी आ गया। अब मैं यहाँ पे इसके अंदर लिख देता हूँ प्रिंट डिलीट डिलीट, बस ऐसा लिख दे रहा हूँ टाइम पास के लिए, देखना है कि भाई काम कर रहा है कि नहीं। सो मैं यहाँ पे लिख के सेव किया, इसको थोड़ा ऊपर करता हूँ। अब मैं डिलीट आइकन दबाता हूँ, देखो यहाँ प्रिंट हुआ डिलीट। सिमिलरली यहाँ पे सेव, मेरा सेव बटन है जो कि टेक्स्ट बटन, जो कि हमने एड अ नोट पेज से कॉपी पेस्ट किया था, सेम उसका ये रहेगा। सो यहाँ पर मैं प्रिंट करता हूँ सेव, प्रिंट सेव। अब मैं सेव पे दबाता हूँ, सेव पे दबाते देखो सेव प्रिंट किया। अब मुझे बस इसके लॉजिक को इम्प्लीमेंट करना है, अब मेरे को बस इसके लॉजिक को इम्प्लीमेंट करना है। सो इतना सब आपको समझा कि भाई हमने यहाँ इस पेज से, होम पेज से लेकर नोड पेज पे कैसे हम मूव किए, कैसे हमने डेटा को यहाँ से यहाँ पास किया, उस डेटा को कैसा यूज किया, इतना सबको समझा है क्या? फटाफट फटाफट बताओ, रिप्लाई रिप्लाई। बहुत ही सिंपल चीज की है हमने, हमारा नोट पेज था वो एकदम लुक अलाइक था हमारे एड नोट पेज के जैसा, तो हम उसे वापस बनाने से अच्छा मैंने बस कॉपी पेस्ट ही कर दिया उसको। उसके अंदर कुछ चीजें डिफरेंट थी, उसमें कुछ चीजें डिफरेंट थी, वो ये चीज थी कि भाई हमें एक नोट डेटा को भी पास करना है, उसके साथ पास करने के बाद जो उस नोट नोट को हम पास कर रहे हैं उसके डेटा को हमको शो भी करना है। सो उसको शो करने के लिए हम यूज करेंगे हमारा टाइटल और नोट कंट्रोलर, जो कि मेरे ये दोनों टेक्स्ट फील्ड को कंट्रोल करता है। इस कंट्रोलर के हम टेक्स्ट को ही, मतलब भाई बिल्ड मेथड क्या करता है, हमारे यूआई को बिल्ड करता है। यूआई को बिल्ड करने से पहले तू एक काम कर, जो मेरा नोट पिछले होम पेज से आ रहा है उसके नोट के टाइटल को टाइटल कंट्रोल और टाइटल फील्ड के अंदर डाल दे, और नोट फील्ड के अंदर जो मेरा नोट का नोट है उसको डाल दे। बहुत सिंपल। फिर हमने ऊपर एक ऐप बार के अंदर एक डिलीट का बटन डाल दिया, एंड देन जो हमारा सेव का बटन वो पहले से ही उसमें से था। ठीक है, इतना समझा। अटेंडेंस थोड़ा टाइम बाद देता हूँ, समझा क्या ये सब? जल्दी जल्दी तो हम मूव करते हैं हमारे सेव के इम्प्लीमेंटेशन को। भाई जो हमारा ये था पेज, ये जो हमारा पेज था एड नोट वाला पेज, उसके सेव में हम क्या कर रहे थे कि जो भी डेटा बंदा यूजर इस फील्ड के अंदर एंटर कर रहा है उस चीज को ले, उस चीज से एक नोट बना, एंड देन उस नोट को नेविगेट करके पॉप कर। नेविगेटर डॉट पॉप मतलब तो इस स्क्रीन को पॉप कर, मतलब पिछले वाली स्क्रीन जो होम पेज है उस पे जा, तेरे उस पेज पे वो डेटा दे दे। सब हमें सेव के लिए भी, मतलब जो हमारा नोट पेज है उसके अंदर यहाँ पर भी हमें वैसा ही काम करना है। इसका तो माइक ओपन हुआ था। तो हमें वैसा ही काम करना है, हमें क्या करना है, हमें क्या करना है, जो भी नोट है हमारा नोट, मतलब हमने इस पेज से इस पेज पे नेविगेट किया, अब यूजर का मन है कि उसको चेंज करना है या ना करना है, उसको कुछ एडिटिंग करना है या फिर उसको सिर्फ डेटा व्यू करना है। अगर यूजर सिर्फ डेटा व्यू करने हैं, मतलब वो सिर्फ देखते हैं कि मैं नोट के ना क्या डाला, वो उस पर टैप करेगा, यहाँ पे देखेगा और बैक बटन दबाएगा, मतलब बैक बटन दबाने में कुछ करना नहीं, मतलब यूजर को यहाँ पे आया, मतलब यूजर इस पेज के अंदर आया उसको कुछ चेंजेस करना है, ऐसे वो लिखेगा दिस इज नोट वन, यहाँ पे लिख रहा है अपडेटेड, दिस इज नोट वन अपडेटेड, मतलब कुछ चेंजेस करना है इस चीज के अंदर। चेंजेस करने के बाद उसको सेव दबाने पड़ेगा, मतलब कुछ चेंजेस सेव करना है, सो वी हैव सेव बटन। सो ऑन दिस सेव बटन व्हाट वी हैव टू डू, मतलब जो भी डेटा यूजर ने एडिट किया है, जो भी डेटा यूजर ने एडिट किया है, हमें उस डेटा को लेके एक नोट को बनाना है। सो अगेन जो हमने हमारे यहाँ पर किया था, हमने एक नोट को बनाया था, वैसा ही हम यहाँ पर एक नोट बनाएंगे। वेयर नोट
equal to a note, and in this note the note would be सबसे पहले हम टाइटल टाइटल इज द फर्स्ट थिंग टाइटल वुड बी द टाइटल कंट्रोलर डॉट टेक्स्ट एंड द नोट वुड बी द नोट कंट्रोलर डॉट टेक्स्ट एंड देन वी हैव अनदर प्रॉपर्टी ऑफ अपडेटेड एड एंड इट विल बी इक्वल टू द डेट टाइम ऑफ अपडेटिंग डॉट नाउ एंड इट विल बी इक्वल टू डेट टाइम डॉट नाउ यही चीज जो चीज हमने उस एड नोट पेज में किया था हमको उसी चीज को यहीं पर भी करना है ठीक है तो चीज को हमें यहीं पर भी करना है तो मैंने क्या किया जो भी डेटा यूजर ने एडिट किया हो या ना किया हो तो यूजर ने एडिट करके सेव दबाया इसका मतलब यूजर ने कुछ चेंज किया है उस चेंज को मेरे को इस नोट में सेव करना है एंड देन इस नोट को मेरे को प्रीवियस स्क्रीन पे करना है पॉप करना है प्रीवियस स्क्रीन पे भेजना है सो आई कैन यूज दिस नेविगेटर navigator.pop इसका फर्स्ट पैरामीटर कॉन्टेक्स्ट जो कि रिक्वायर्ड होता है एंड सेकेंड थिंग अगर मुझे कुछ चीज डेटा पास करना है सो आई कैन पास दिस एज अ रिजल्ट सो आई विल जस्ट पास दिस नोट हियर ठीक है सो ये चीज क्या करेगा जो वो चेंजेस किया है यूजर ने उसको एक नोट में डालेगा एंड देन वो नोट को पॉप करेगा मतलब नोट को फ्रॉम दिस स्क्रीन It will pass to the previous screen. So मेरा जो होम पेज है होम पेज के अंदर मैंने यहाँ पर कॉल किया था नेविगेटर डॉट पुश को मतलब मैं यहाँ पर बोला था कि भाई तू नेक्स्ट स्क्रीन पे पुश कर सो मेरा जो डेटा मैं पॉप करते टाइम जो उसको डेटा पास कर रहा हूँ पॉप करते टाइम जो मैं उसको जो रिजल्ट पास कर रहा हूँ डेटा है वो रिजल्ट होता है जो भी रिजल्ट पास कर रहा हूँ वो मेरे को कहाँ मिलेगा वो मेरे को वहीं पर मिलेगा जहाँ पे मैंने पुश किया था सो यहाँ पर आएगा मेरा रिजल्ट where result इक्वल टू नेविगेटर डॉट पुश ये जो पुश मेथड है बाय डिफॉल्ट एक फ्यूचर रिटर्न करता है फ्यूचर मतलब अ वैल्यू जो कि अभी नहीं आएंगी बाद में कब आएंगी जब हम पॉप कॉल करेंगे जब हम पॉप कॉल करके डेटा पास करेंगे वो तभी आएंगी सो मुझे क्या करना है मुझे उस डेटा आने तक वेट करना है सो आई विल राइट अ वेट For this await, I have to make this function asynchronous. Asynchronous मतलब this function, this whole function is asynchronous. इसका मतलब जो है कि भाई वो बीच बीच में ये synchronize होएगा मतलब एक के बाद एक नहीं करेगा मतलब मैं अगर await बोलता हूँ so await बोलते ही वो रुक जाएगा Normal program क्या होता है line by line चलते ही जाता है रुकता नहीं है ऐसा तो ये असिंक्रोनस प्रोग्राम क्या होता है कि भाई जाइए पर भी उसको अवेट आया तो वो क्या करेगा वहीं पर रुक जाएगा डेटा आने तक वेट करेगा तो भी हमारा डेटा आएगा वो हम रिजल्ट में स्टोर कर रहे हैं मैं क्या कहता हूँ मैं यहाँ पर ना लिख देता हूँ प्रिंट रिजल्ट ठीक है जैसे डेटा आएगा डेटा आते ही तो रिजल्ट को प्रिंट कर मैं यहाँ पर इस नोट के अंदर कुछ चेंजेस करता हूँ नोट वन अपडेटेड स्टॉप मैं दबाता हूँ सेव दबाया मेरा यहाँ पे कुछ प्रिंट तो हुआ नहीं मैं इसको एक बार हॉट रिस्टार्ट कर देता हूँ मैं यहाँ पे फिर से नोट वन के अंदर जाता हूँ इसके अंदर कुछ चेंजेस करता हूँ अपडेटेड ऐसा लिखता हूँ मैं दबाता हूँ सेव जैसे ही सेव दबाया मैंने यहाँ पर देखो उसने प्रिंट किया इंस्टेंस ऑफ नोट मतलब उसको नोट मिल गया मतलब जो भी नोट हमने नोट स्क्रीन से पास किया जैसे मैंने सेव दबाया उसको नोट मिल गया उसने वहां पे प्रिंट किया अब मेरे को क्या करना है कि जो भी नोट मिला है वो क्या किया यूजर ने सेव दबाया मतलब यूजर को कुछ चेंजेस सेव करना है उसको सेव करना है मेरे को क्या करना है मेरे को बस इस नोट को अभी सेव करना है अभी हम इसको सेव कहाँ करेंगे किधर करेंगे So to save this, we have this our all nodes. All nodes का जो हमारा state variable है जो हमारा state है all nodes. इस nodes के अंदर जो भी मैंने save किया उसमें को changes को save करना है So मेरा जो है on tap function वो था यहाँ पर तो यहाँ पर अब मैं इसको save कैसे करूँगा So मेरा save का logic था ठीक है सो मेरा रिजल्ट है रिजल्ट
मैं एक बार प्रिंट रिजल्ट करके रखता हूँ, आपको एक और चीज बताता हूँ कि भाई मेरा रिजल्ट रिजल्ट है रिजल्ट, वो एक नल भी हो सकता है और जो हमने पास किया वो भी हो सकता है। अब मैं नोट पेज पे गया, नोट पेज पे जाके मैंने बैक बटन दबाया, बैक बटन दबाता हूँ ना तो वो जो रिजल्ट जो है वो मेरे को नल देता है। नोट पेज पे जाके अगर मैं सेव बटन दबाता हूँ तो मेरे को नोट रिटर्न करता है। सो बाय डिफॉल्ट अगर मैं बैक बटन दबाता हूँ ना तो मेरा नेविगेटर डॉट पुश इट रिटर्न्स अ नल वैल्यू। सो मेरे को सबसे पहले चेक करना पड़ेगा कि भाई वैल्यू नल है कि नहीं। इफ दिस रिजल्ट इज नॉट इक्वल टू नल, अगर रिजल्ट नल नहीं है इसका मतलब ये है कि भाई यूजर ने सेव बटन दबाया, दिस मीन्स दैट यूजर हैज क्लिक ऑन सेव बटन। आई कैन क्लिक ऑन सेव बटन, इसका मतलब यूजर ने सेव बटन दबाया। अभी मुझे क्या करना है, सेव बटन दबाने पे मेरे को जो भी चेंजेस उसने किया है मेरे को उसको सेव करना है। मेरा जो ये नोट है नोट वन ये ऑलरेडी मेरे ऑल नोट्स के अंदर है, मेरे को क्या करना है इसकी वैल्यू को अपडेट करना है। अब मेरे को उसको अपडेट भी करना है, अपडेट के साथ साथ ना मेरे को इस नोट वन को ना ऊपर भी पुश करना है। ऊपर पुश करने का मतलब यह है कि अगर मेरा नोट टू है, मैं नोट टू के अंदर गया, इसके अंदर कुछ चेंजेस किया और मैं दबाया सेव, तो सेव होने के बाद मेरा जो नोट टू है ना वो उसके पोजीशन से मूव होकर ऊपर शिफ्ट होना चाहिए, वो ऊपर शिफ्ट होना चाहिए। तो हमें उसके पहले क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले उसके लिए जो भी हमारा जो नोट है नोट वो जो पोजीशन से उसको पोजीशन से हटा कर, उसको पोजीशन से हटा कर जो हमारा नोट हमको जो हमारे नोट स्क्रीन से मिल रहा है सेव बटन दबाने पे जो हमारे को नोट मिल रहा है इंस्टेंस ऑफ नोट, मेरे को इस नोट को हमारे लिस्ट के अंदर सबसे ऊपर डालना पड़ेगा। सबसे पहला काम क्या रहेगा, सबसे पहला काम रहेगा रिमूव द ओल्ड नोट, रिमूव द ओल्ड नोट। तो रिमूव कर लेके हमारे पास एक फंक्शन है रिमूव का, मैं लिखूंगा नोट्स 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 नहीं, आई विल रिमूव इट फ्रॉम ऑल नोट्स, जो मेरा ऑल नोट्स है जो मेरा मेन जिसके अंदर मेरा सब नोट्स सेव है, ऑल नोट्स डॉट रिमूव। रिमूव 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 क्या करना है, रिमूव करना अब जो चीज को आपको रिमूव करना है उस चीज को पास करना है। वो किस चीज को रिमूव करना है, जो मैंने यहाँ पर पास किया था, जो नोट्स को मैंने इसके अंदर पास किया था मेरे को उसको रिमूव करना है। सो आई विल राइट नोट्स ऑफ इंडेक्स, सो फ्रॉम ऑल नोट्स रिमूव दिस नोट है ना, रिमूव द ओल्ड नोट एंड एड द अपडेटेड नोट, एड द अपडेटेड नोट इनटू इनटू टॉप, एड द अपडेटेड नोट इनटू टॉप। अब हम ऐड कैसे करेंगे, आई विल राइट ऑल नोट्स डॉट इंसर्ट, सॉरी ऑल नोट्स डॉट इंसर्ट, इंसर्टेड इंडेक्स जीरो एंड दिस एलिमेंट वुड बी माय रिजल्ट, दिस एलिमेंट वुड बी माय रिजल्ट। ठीक है, अब मेरा जो रिजल्ट है वो नोट आ रहा है, मैं सेव दबाता हूँ तो मतलब नोट ही आएगा, सेव दबाने के बाद नोट आ रहा है। तो जो भी है वो जो भी पुराना नोट था मेरे को वो रिमूव करेगा, यानी जो मेरा न्यू नोट है उसको इंसर्ट करेगा। अब मैं दबाता हूँ सेव बटन, मतलब कंट्रोल सेव करता हूँ कोड को, मैं ट्राई करता हूँ अभी नोट वन को चेंज करने को। नोट वन के अंदर मैं गया, दिस इज नोट वन, विल राइट अपडेटेड, देता हूँ फुल स्टॉप एंड आई विल क्लिक ऑन सेव बटन। सो यहाँ पर कुछ चेंजेस तो हुआ नहीं, ठीक चेंजेस क्यों नहीं हुआ, क्योंकि हम एक चीज भूल गए, हमने डेटा तो लिया डेटा को इंसर्ट भी किया, एक चीज हम क्या भूले वो है हमारा सेट स्टेट। भाई डेटा चेंज होने के बाद, डेटा चेंज होने के बाद, डेटा सेट होने के बाद यूआई को रिबिल्ड करना है ना, सो आई विल कॉल द सेट स्टेट। ओके, अब देखो यहाँ पे अपडेटेड हो गया, अब मैं इसके अंदर जाऊंगा, दिस लिखना दिस इज नॉट वन अपडेटेड, अब मैं इसको हटा देता हूँ, अपडेटेड टू समथिंग न्यू ऐसा लिख देता हूँ, मैं दबाता हूँ सेव। तो देखो जो तो डेटा था मेरा चेंज हो गया। अब मैं नोट टू को चेंज करना ट्राई करता हूँ, आई विल गो इनसाइड द नोट टू, दिस इज नोट टू गोइंग टू टॉप, गोइंग टू टॉप, अब मैं दबाता हूँ सेव। जैसे मैं सेव किया नोट टू नीचे से ऊपर चला गया, नीचे से ऊपर क्यों चला गया, क्योंकि हमने उसको अपडेट किया और जो हमारा लेटेस्ट अपडेटेड नोट है, जो लेटेस्ट अपडेटेड नोट है वो हमारा ऊपर ही दिखना चाहिए कि भाई अगर जो भी मैं नोट पुराना नोट मैं उसको अपडेट करता हूँ तो वो नीचे से ऊपर जाने चाहिए, जो मैंने उसको चेंजेस किया हो मतलब जो है वो मेरा लेटेस्ट नोट है तो वो नीचे से ऊपर गया। ठीक है, ये था हमारा बेसिक लॉजिक टू अपडेट अपडेट अ नोट, अपडेट एंड व्यू ऑन नोट। मैं अंदर जाऊंगा, नोट को देखा, मैं बैक बटन दबाया, कुछ चेंजेस नहीं हो, मेरे को नोट के अंदर चेंजेस करना है, मैं नोट के अंदर गया,
इसके अंदर कुछ चेंजेस किया, डॉट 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 डाला, सेव दबाया, सो यहाँ पे डॉट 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 आ गया। इतना समझा आप सबको? फटाफट से रिप्लाई कर दो, मैं आपको आरएसवी पे लिंक अभी दे देता हूँ। फटाफट से रिप्लाई करो, समझाएगा। मैंने आरएसवी पे लिंक शेयर किया हो, यहाँ पर आसान भी हो रही है, तो मैं ब्रेक दे देता हूँ 15 मिनट्स का। 4:11 हो रहे हैं, सो वी विल मीट एट 4:30, वी विल कंटिन्यू एट 4:30। ऑन 18, सॉरी कंटिन्यू के सेलिंग ना हो गया।
So it's time to continue our session. So just break के पहले हमने अपडेट का देखा था कि हम हमारे नोट को अपडेट कैसे कर सकते हैं। So बहुत सिंपल लॉजिक था, हम क्या करेंगे, हम होम पेज से लेकर नोट पेज में जाएंगे, जो नोट पे क्लिक किए उस नोट को पास करेंगे, उसमें कुछ अपडेट करना है यूजर अपडेट कर सकता है, नहीं करना नहीं कर सकता, यूजर को कुछ अपडेट करना है, अपडेट करने के बाद उसको दबाना पड़ेगा सेव, वो जैसे ही सेव दबाएगा जो भी डेटा उसने अपडेट किया, डेटा चेंज किया है, वापिस से पीछे पास होगा, पीछे पास हुआ हमने उसको चेक किया कि भाई ठीक है, मतलब कुछ डेटा पास हुआ, मतलब रिजल्ट नल नहीं है, रिजल्ट नल नहीं है इस मतलब डेटा पास हुआ है, डेटा पास हुआ है तो जो भी ओल्ड डेटा है जो कि हमारा ऑल नोड्स के अंदर पहले से सेव है, हम उस ओल्ड डेटा को पहले रिमूव करेंगे एंड देन उसके बाद जो हमारा न्यू डेटा है उसको इंसर्ट करेंगे एट द टॉप, मतलब जो भी ऐसे हमारा नोट वन है जो अभी बॉटम में, तो मैं उसको कुछ चेंजेस करूँगा ना तो वो टॉप में आना चाहिए, ऐसा क्यों, क्योंकि जो भी हमारा रिसेंट नोट है भी हम रिसेंट ऐड करते हैं वो टॉप में लिखना चाहिए, ओल्ड नोट को भी हम उसको अपडेट करेंगे, अपडेट होने के बाद तो टॉप में लिखना चाहिए, इसलिए अगर मैं इस नोट के अंदर कुछ जाके अपडेट करता हूँ, नोट नोट ऐड करता हूँ, सेव दबाता हूँ, तो ये नोट इट विल मूव फ्रॉम इट्स पोजिशन टू द टॉप। अगर मैं लेट्स से एक और नोट ऐड करता हूँ, इससे नोट नंबर 3, लाइक दिस इज नोट 3, आई विल क्लिक ऑन सेव, so this will add the note 3 on the top, right? जब भी कुछ नई चीज ऐड होती है, जब भी अपडेट होता है वो चीज जाएंगे टॉप में, सो उसको टॉप में उसको उसके पोजिशन से हटाकर टॉप में लाने के लिए वी फर्स्ट हैव टू रिमूव दैट नोट एंड देन वी कैन जस्ट इंसर्ट दैट नोट। दिस वॉज द बेसिक लॉजिक फॉर जस्ट टू व्यू एंड ऑल्सो टू अपडेट अ नोट एंड वी आर रिमेनिंग विथ ओनली वन थिंग विच इज द डिलीशन ऑफ नोट, भाई एक नोट को कैसे डिलीट करें। सो हमारा डिलीट का जो बटन है वो हमने ऐप बार में दिया एकदम टॉप लेफ्ट कॉर्नर में, सो जब भी मैं इस बटन पे क्लिक करूँगा तो क्या होना चाहिए कि भाई हमारा जो ये नोट का पेज है इस पेज से पॉप होके हम होम पेज में आना चाहिए और ये जो नोट है जिस नोट के लिए मैं डिलीट बटन दबाया हूँ वो नोट इस चीज से डिलीट होना चाहिए, इस लिस्ट से डिलीट होना चाहिए। सबसे पहले हमको हैंडल करना पड़ेगा कि भाई डिलीट पे क्या होना चाहिए। सो अगर मैं हमारा ये दिखाऊं, मैंने यूआई बनाया था तो डिलीट के लिए जैसे ही बंदा इफ अ यूजर क्लिक्स ऑन द डिलीट बटन, इफ द यूजर क्लिक्स ऑन द डिलीट बटन, फर्स्ट इट विल शो अ अलर्ट डायलॉग, लाइक ये है जो है इसको लाइक बेसिकली इसको डायलॉग बोलते हैं, पॉपअप डायलॉग होता है जो कि स्क्रीन से हटकर उठकर आता है, उसको डायलॉग बोलते हैं, पॉपअप होके आता है एंड दिस थिंग अलर्ट्स, जो भी हम क्या करें हम डिलीट बटन दबाने पे यूजर को अलर्ट करेंगे कि भाई डू यू वांट टू डिलीट दिस और नॉट, लाइक वी वांट टू अलर्ट, हमको अलर्ट करना है, सो फॉर दिस वी हैव अ विजेट कॉल्ड अलर्ट डायलॉग, जब भी मैं डिलीट बटन पे क्लिक करूंगा आई वॉन्ट टू शो अ अलर्ट डायलॉग टू द यूजर एंड ऑन इन दैट अलर्ट डायलॉग वॉट आई वॉन्ट टू अलर्ट, मुझे अलर्ट करना है कि भाई क्या भाई तेरे को डिलीट करना है या नहीं, सो आई विल हैव टू ऑप्शन, ईदर येस और ईदर नो, अगर मैं येस पे दबाऊँ यूजर ने येस पे दबाया इसका मतलब कि डिलीट करना है, मैं बोलूँगा भाई ठीक है डिलीट करते, अगर नो पे दबाया उसका मतलब ये है कि यूजर को डिलीट नहीं करना है। कभी कभी क्या होता है कि भाई एक्सीडेंटली टच हो जाता है कोई कुछ बटन, सो फॉर अ टास्क लाइक डिलीट, लाइक सेव बटन पे क्लिक हो गया तो टेंशन नहीं, ठीक है चेंजेस जो है वो सेव हो जाएंगे, लेकिन डिलीट बटन पे एक्सीडेंटली टच हो गया और जो मेरा नोट है वो कुछ इंपॉर्टेंट नोट है और जैसे ही क्लिक हुआ वैसे डिलीट हो गया, तो लाइक मेरा जो भी इंपॉर्टेंट चीज थी वो डिलीट हो जाएगी, सो फॉर सच टास्क वी हैव टू शो अ डायलॉग, जैसे लाइक कंफर्मेशन के लिए कि भाई ठीक है आपको डिलीट करना है या नहीं, लाइक यू हैव टू फर्स्ट कंफर्म, जैसे उसने कंफर्म कर लिया ठीक है भाई अभी डिलीट कर दे, सो हाउ वी विल इम्प्लीमेंट दिस, सो आई विल गो इन टू माई कोड एंड इन दिस कोड जो हमारा डिलीट बटन है, अभी हम होम पेज में मैं जाऊँगा नोट पेज के अंदर, नोट पेज के अंदर आई हैव द आइकन बटन फॉर डिलीट एंड इनसाइड आई एम फॉर नाउ जस्ट प्रिंटिंग डिलीट, सो मेरे को क्या करना है, मेरे को ना एक डायलॉग शो करना है, सो टू शो अ डायलॉग टू गेट अ डायलॉग अबाउट दिस यूआई अबाउट दिस स्क्रीन आई हैव अ फंक्शन कॉल्ड एज शो डायलॉग और लाइक आई हैव अ फंक्शन कॉल्ड एज शो डायलॉग, आपको कुछ डायलॉग शो करना है सो आई हैव वेरियस फंक्शन लाइक शो अबाउट डायलॉग शो डायलॉग शो जनरल डायलॉग,
सो वी कैन चूज एनी वन ऑफ दिस. मेरे को क्या करना है, मेरे को एक अलर्ट डायलॉग शो करना है राइट, ओके. अलर्ट करता है लोगों को कन्फर्मेशन के. सो आई विल यूज द शो डायलॉग फंक्शन. एंड दिस शो डायलॉग फंक्शन हैव टू पैरामीटर्स, रिक्वायर्ड पैरामीटर्स. वन इज कॉन्टेक्स्ट एंड सेकेंड वन इज द बिल्डर. सो बिल्डर फंक्शन क्या करेगा, जो हमको डायलॉग के ना जो दिखना चाहिए, जो यूआई मेरा दिखना चाहिए, ये चीज जो बिल्डर के जो पास करेंगे वो उसको बिल्ड करेगा, ठीक है. सो अभी हम लिखेंगे व्हाट वी वांट टू बिल्ड. वी वांट टू बिल्ड समथिंग व्हिच अलर्ट्स यूजर, यू नो. सो फॉर दैट वी हैव अ विजेट एस अलर्ट डायलॉग. बिल्ड फंक्शन टेक्स अ कॉन्टेक्स्ट, सो ये भी कॉन्टेक्स्ट लेता है. एंड इट रिटर्न्स अ विजेट. सो जो है ये रिटर्न करेगा, इट विल रिटर्न अ विजेट. सो इट विल रिटर्न अ अलर्ट डायलॉग. We will return an alert dialog. So alert dialog के अंदर क्या करना है, अलर्ट डायलॉग के अंदर यहाँ पे शो डायलॉग के बाद एक सेमी कॉलन आएगा, अलर्ट डायलॉग के बाद सेमी कॉलन आएगा. सो जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करूँ, मैं इस पर क्लिक करूँ आना, तो ये एक डायलॉग शो करेगा. अभी मैं इसे क्लिक किया ना, स्क्रीन ब्लैकआउट हो गई, मतलब थोड़ी ऐसा उसके ऊपर कुछ एक कवर आ गया ग्रे कलर का, बट देन कुछ दिख रहा नहीं. क्यों? क्योंकि मैं अलर्ट डायलॉग के अंदर कुछ डाला ही नहीं. अलर्ट डायलॉग है वेरियस प्रॉपर्टीज सच एज टाइटल, टाइटल की पैडिंग स्टाइल, एंड देन कंटेंट, मतलब क्या कंटेंट होना चाहिए. एंड देन वी हैव एक्शंस. ये ऐप बार कैसा होता है, ऐप बार में कैसा टाइटल होता है, टाइटल जो कि एक मेन कंटेंट होता है, एंड देन कुछ एक्शंस होते हैं, लाइक कुछ एक्शंस परफॉर्म करने वैसा. सो वैसा ही अलर्ट डायलॉग. सो इन अलर्ट डायलॉग वी हैव टाइटल एंड एक्शंस. सो ये जो हमारा ये है, डू यू वॉन्ट टू डिलीट दिस नोट, दिस बिकम्स अ टाइटल. एंड दिस टू थिंग्स, दिस टू बटन्स, दे बिकम एक्शंस. कुछ एक्शन परफॉर्म करना है उसके लिए वी यूज बटन. सो वी विल ऐड दिस बटन इनसाइड द एक्शन प्रॉपर्टी एंड वी विल ऐड दिस थिंग इनसाइड द टाइटल प्रॉपर्टी. सो मैं जाऊंगा यहाँ पर डायलॉग के टाइटल में. इट टाइटल्स, इट टेक्स अ विजेट. सो आई विल यूज द टेक्स्ट विजेट एंड आई विल राइट अ मैसेज लाइक डू यू वांट टू डिलीट दिस नोट, डिलीट दिस नोट, एंड आई विल ऐड अ क्वेश्चन मार्क. So I will save this. ठीक है, सेव करके मैं एक बार बैक बटन दबा के ऑफिस से डिलीट पे क्लिक करता हूँ, तो देखो इससे मैं डायलॉग शो कर दिया, आपको उसने टाइटल डाल दिया, डू यू वॉन्ट टू डिलीट दिस नोट, यूजर को पूछ रहा है. सो फॉर दिस अलर्ट आई हैव टू एड टू एक्शंस. टू एक्शंस क्या होंगे, दो बटन होंगे, दो टेक्स्ट बटन होंगे. एक का टेक्स्ट रहेगा यस, एक का टेक्स्ट रहेगा नो. सो आई विल एड टू टेक्स्ट बटन. And in this text button, I have to add the onPress property. And then the first child would be a text. And this text would be a yes. And then again, there will be a second text button. So I will just copy paste. And then its text would be no. So I will click on save. Dialogs mein actually kya hota hai na, ki jab hum kuch bhi save karte hai, so directly wo show nahi karta. को एक बार बैक बटन दबा के ऑफिस से टैप करना पड़ता है, उसके बाद जाके वो शो करता है. ठीक, तो मैंने एक्शंस के ना दो बटन डाल दिया, एक टेक्स्ट बटन यस के लिए, एक टेक्स्ट बटन नो के लिए. सो उसने ऐसे डाल दिया. सो अभी मुझे क्या चाहिए ना, मेरे को यस राइट में होना चाहिए, नो लेफ्ट में होना चाहिए. सो मैं इसको बस इंटरचेंज कर देता हूँ, यस का नो करता हूँ, मैं नो का यस करता हूँ. बैक बटन दबा के ऑफिस डिलीट पे क्लिक करूंगा. सो आई हैव दिस टू बटन यस एंड नो. अभी यस और नो पे क्या होना चाहिए, देखो क्या करना है. अगर मैं नो दबाऊ तो क्या होना चाहिए, कुछ नहीं होना चाहिए, मतलब मुझे डिलीट नहीं करना है, यूजर डोंट वांट टू डिलीट. सो ऑन द क्लिक ऑफ नो मेरे को बस इस डायलॉग को डिसमिस करना है, इस डायलॉग को बंद करना है. सो दिस डायलॉग को बंद करने के लिए आई हैव टू यूज navigator.pop. भी तो सोचोगे navigator.pop क्यों यूज कर रहे हो. navigator.pop तो हम पेज के लिए यूज कर रहे हैं, एक पेज से सेकंड पेज से दूसरे पेज पे जाने के लिए. फॉर दैट वी यूज navigator.pop, है ना. बट ये डायलॉग जो है, डायलॉग ना एक एज अ न्यू पेज, एज अ न्यू पेज ही स्क्रीन पे शो होता है. न्यू पेज पे स्क्रीन पे शो होता है. तो अभी मुझे इसको हटाना है, इसको बंद करना है. दैट्स व्हाई फॉर दैट थिंग आई हैव टू यूज navigator.pop. सो हियर मेरे को पास करना पड़ेगा कॉन्टेक्स्ट. अब मैं करूंगा सेव. अब डायलॉग में आकर आप यहाँ पर कहीं पे भी ब्लैंक स्पेस पर टैप करते हो ना, वो अपने आप बंद हो जाता है. अगर आपको ये चीज प्रिवेंट करनी है, सो इनसाइड दिस शो डायलॉग
I have a property of barrier dismissal, which is like by default is set to true. अगर मैं barrier dismissal को false करता हूँ, false save करता हूँ. अब मैं वापस से try करता हूँ, delete पे दबाया. अब मैं बाहर टैप किया तो देखो ये बंद नहीं हुआ. मैं बैक बटन टैप करता हूँ तो बंद हो जाता है. मतलब मैं अगर इस एरिया को टैप करूँ तो पहले बंद हो रहा था, अब बंद नहीं हो रहा है. अब मैंने नो के लिए भी देखो, जब नो पे क्लिक करूंगा तो नेविगेटर डॉट पॉप होना चाहिए. अब मैं नो पे क्लिक किया, देखो मेरा पॉप हो गया. ठीक है, नो पे क्लिक किया, पॉप हो गया. अब जो मेन काम है वो मेरे को यस क्लिक पे करना है. जब भी मैं यस दबाऊ, सो दिस मीन्स दैट यूजर वॉन्ट्स टू डिलीट. सो दिस मीन्स दैट यूजर वॉन्ट्स टू डिलीट. मैं क्या करूँगा, मेरे को ना डेटा तो चाहिए. यूजर वॉन्ट्स टू डिलीट. लेकिन यूजर ने डिलीट बटन डिलीट के लिए यस दबाया, मेरे को कैसे पता चलेगा? जब मैं कुछ चीज पास करूंगा ना, जब मैं डेटा पास करूंगा तभी मेरे को पता चलेगा ना कि यूजर ने यस दबाया. जैसे कि मेरे को क्या करना है, मैं पहले क्या कर रहा था यहाँ पर, अगर मैं सेव दबाऊ तो मेरे को नोट पास करना पड़ रहा था. मैं नोट पास करूंगा तभी पता चलेगा कि भाई ठीक है, इसने सेव दबाया है और मेरे को नोट को अपडेट करना है. अगर मैं कुछ बैक बटन दबा रहा था तो उसको कुछ अपडेट नहीं करना. इसका मतलब वही सेम चीज यही परे कि मुझे पता चलना चाहिए ना कि भाई यूजर ने यस दबाया है, मतलब यूजर को डिलीट करना है. सो फॉर दिस आई हैव टू पास अ वैल्यू. सो मैं नेविगेटर डॉट पॉप पे जब यस होगा तब मैं उसको बोलूंगा ट्रू पास कर ना. तो मैं ये वैल्यू कहाँ पर जाएंगे, ये वैल्यू जाएंगे शो डायलॉग पे. मेरा शो डायलॉग है ये, यहाँ पर वैल्यू पॉप होके वैल्यू यहाँ पर आएंगी. तो मेरा वेयर रिजल्ट इक्वल टू शो डायलॉग अगेन रिटर्न्स अ फ्यूचर. सो मेरे को फ्यूचर को प्रॉपर वैल्यू में कन्वर्ट करने के लिए मेरे को अवेट यूज करना पड़ेगा. सो आई विल अवेट फॉर द वैल्यू. आई हैव टू मेक दिस फंक्शन असिंक्रोनस. सो अब मैं क्या करता हूँ, मैं करता हूँ सेव. मैं इस शो डायलॉग के बाद रिजल्ट को प्रिंट करता हूँ. हम देखते हैं रिजल्ट प्रिंट क्या होता है फॉर वेरियस सिनेरियो. ठीक है, सो मैं मेरा टर्मिनल थोड़ा खोलता हूँ एंड देन आई विल क्लिक ऑन डिलीट. नाउ आई विल जस्ट क्लिक ऑन डिलीट एंड आई विल क्लिक ऑन नो. क्लिक किया, देखो यहाँ पर नल प्रिंट हुआ. आई विल क्लिक ऑन डिलीट एंड आई विल क्लिक द बैक बटन. सो अगेन यहाँ पे नल प्रिंट हुआ. देखो नल के बाजू में दो लिख के, इसका मतलब नल दो बार प्रिंट हुआ. नाउ इफ आई क्लिक ऑन डिलीट एंड इफ आई क्लिक ऑन यस, तो देखो यहाँ पे ट्रू लिख के आया. इसका मतलब है कि यूजर ने यस दबाया. सो अगर डेटा, अगर दिस रिजल्ट इज इक्वल टू ट्रू, सबसे पहले मेरे को चेक करना पड़ेगा इफ रिजल्ट इज इक्वल टू ट्रू. अगर इफ रिजल्ट इज ट्रू, मतलब मेरे को इफ रिजल्ट, अगर यूजर ने ट्रू दबाया मतलब है कि यूजर को डिलीट करना है, तो मेरे को यहाँ पे एक्शन करना पड़ेगा कि भाई ठीक है डिलीट का. लेकिन जो रिजल्ट है ये नल भी हो सकता है, मैंने देखा यहाँ पे नल भी हो सकता है. तो मैं अगर डायरेक्टली ऐसा लिखूँ ना तो मेरे को एरर देगा नल पे. देखो अब मैं ऐसा लिखता हूँ, अब मैं डिलीट दबाता हूँ और मैं यहाँ पे नो दबाता हूँ, तो यहाँ पे देखो उसने एरर दिया कि भाई नल इज नॉट अ सब टाइप ऑफ बूलियन, है ना. तो मेरे को ये चीज ओवरकम करने के लिए मेरे को सबसे पहले चेक करना पड़ेगा इफ रिजल्ट इज नॉट नल एंड इफ रिजल्ट इज ट्रू, व्हाट आई डू, आई हैव टू डिलीट दिस नॉट. ठीक है, अब मेरे को डिलीट करना है. सो डिलीट के लिए मेरे को इस पेज से, जो मेरा नोट पेज है, इस पेज से बाहर निकलना पड़ेगा. जैसे मैं डिलीट दबाऊंगा, यस दबाऊंगा, क्या होना चाहिए, ये जो करंट पेज है, करंट पेज पॉप होना चाहिए एंड देन यहाँ पे जो नोट है यहाँ से डिलीट होना चाहिए. सिंपली हम सेव में क्या कर रहे थे, सेव में जैसे मैं सेव दबा रहा हूँ, नोट का जो भी डेटा है वो सब डेटा कलेक्ट कर रहा था, एक न्यू नोट बना रहा था, उस न्यू नोट के डेटा को पॉप कर रहा था इस स्क्रीन पे एंड वो ये होम स्क्रीन, जो मेरा होम स्क्रीन, वो डेटा को लेके उसको अपना टॉप में ला के दे रहा था वैसा. सो यही चीज मेरे को अब डिलीट पे करना है. डिलीट पे जैसे डिलीट दबा के यस दबाया मैंने, मतलब इफ दिस रिजल्ट इज ट्रू व्हाट आई वॉन्ट टू पॉप टू होम स्क्रीन विथ सम डेटा. ऐसा कुछ डेटा होना चाहिए जो कि रिसेम्बल करे कि भाई यूजर ने डिलीट दबाया.
इतना डिलीट दबाया। सो मैं यहाँ पे ट्रू फिलहाल के लिए मैं यहाँ पे ट्रू डाल देता हूँ। एंड देन मेरा जो होम पेज पे जहाँ पे मैंने इसके ऑन टैप को कॉल किया था, जो कि नीचे रहेगा लिस्ट व्यू के अंदर, लिस्ट टाइप यहाँ पे है ऑन टैप। सो यहाँ पे मेरा रिजल्ट है, इसी रिजल्ट के अंदर वैल्यू आएंगी। सो यहाँ पे मैंने प्रिंट रिजल्ट करके रखा हूँ। सो मैं यहाँ पे भी एक बार सेव करता हूँ एंड देन मैं बैक बटन दबाता हूँ। मैं एक बार हॉट रिलोड मार देता हूँ। तो यहाँ पे अब मैं जाऊंगा नोट 3 के अंदर, सॉरी नोट वन के अंदर क्या, नोट 1 के अंदर मैंने सेव दबाया तो उसने देखो एक नोट का इंस्टेंस दिया। अब यहाँ पे तो मैं नोट 1 के अंदर क्या, मैं डिलीट दबाया और मैं यस दबाया। जैसे ही मैं यस दबाया इसने ट्रू दिया और यहाँ पर इसने कुछ एरर फेंका, यहाँ पर इसने कुछ एरर फेंका। अब वो एरर क्या है भाई, टाइप बोलियन इज नॉट अ सब टाइप ऑफ नोट। मतलब क्या हुआ भाई, रिजल्ट आया, रिजल्ट को उसने प्रिंट किया, देन उसने चेक किया कि भाई इफ रिजल्ट इज नॉट नल, इफ रिजल्ट इज नॉट नल, ठीक है रिजल्ट नॉट नल नहीं है तो मतलब कुछ तो करना है। तो हमारा रिजल्ट था वो ट्रू था, हमारा रिजल्ट था वो एक बोलियन वैल्यू था। और हम पहले क्या कर रहे थे कि जब भी सेव बटन मतलब बटन सेव बटन दबे तो तू ना उस नोट को पास कर, उस रिजल्ट को पास कर। और हम यहाँ पे वैसा ही कर रहे हैं कि जब डिलीट बटन दबे तो क्या कर, उस नोट की जगह एक ट्रू वैल्यू को पास कर। सो दिस रिजल्ट वेरिएबल इट कंटेन्स टू टाइप ऑफ वैल्यू, वन इज अ बूलियन एंड सेकेंड इज अ नोट। अब मेरे को क्या करना है, मेरे को पहचानना है कि भाई बूलियन कब है और नोट कब है। भाई रिजल्ट में बूलियन की वैल्यू कब आ रही है और एक नोट की वैल्यू कब आ रही है। अगर वैल्यू बूलियन आ रही है तो मेरे को डिलीट करना है, अगर वैल्यू नोट की आ रही है मेरे को मतलब अपडेट करना है। दिस इज लाइक बेसिक थिंग यू हैव टू लाइक, इतना समझ में आना चाहिए आपको कि भाई मैं क्या कर रहा हूँ, मैं नोट पेज पे जाके पॉप कर रहा हूँ। मैं यहाँ पर देखो, यहाँ पर नेविगेटर डॉट पॉप, यहाँ पे मैं एक बूलियन वैल्यू को पॉप कर रहा हूँ, बूलियन वैल्यू को पीछे वाले इसमें दे रहा हूँ। एंड देन यहाँ पर जो पॉप है, यहाँ पर मैं एक नोट को मैं पॉप कर रहा हूँ। तो मेरा जो यहाँ पर रिजल्ट है, दिस रिजल्ट कैन हैव मल्टीपल टाइप ऑफ डेटा, वन इज अ बूलियन, सेकेंड इज अ नोट एंड थर्ड इज अ रिजल्ट, थर्ड विल बी अनल। को ने हैंडल कर लिया कि भाई नल नहीं है, मतलब नल है तो इसको इग्नोर कर, नल नहीं है तभी जाके इसको दे। लेकिन अब मुझे यहाँ पे आइडेंटिफाई करना है कि भाई ट्रू है या फिर नोट है। सो मैं इसको ऐसा आइडेंटिफाई नहीं कर सकता, नेटवर्क का कुछ इशू आ रहा है क्या? क्या नेटवर्क बराबर है? फटाफट से रिप्लाई दे दो। आई थिंक सो मेरा स्क्रीन फ्रीज है। क्या स्क्रीन फ्रीज है? लेट मी चेक। अभी नहीं फ्रीज है, ठीक है। सो हम क्या कर रहे थे, हमारा जो रिजल्ट है, रिजल्ट में दो टाइप की वैल्यू आ रही थी। रिजल्ट के अंदर एक बूलियन भी आ रहा था, रिजल्ट के अंदर एक नोट वैल्यू भी आ रहा था। अब उसको ना मेरे को रन टाइम पे आइडेंटिफाई करना है कि भाई वो बूलियन है या फिर एक नोट है। सो दिस इज लाइक अ वेरी कॉम्प्लेक्स टास्क। सो हम उसके लिए एक न्यू चीज कर सकते हैं कि भाई हम जब रिजल्ट, जब हम यहाँ पर पास कर रहे ना, पॉप कर रहे ना, जब यहाँ पर पॉप कर रहे ना, हम डेटा को ना एक मैप फॉर्मेट में दे सकते हैं। भाई अब मैप फॉर्मेट क्या होता है कि भाई यहाँ पर ना की वैल्यू पेयर होता है। सो मैं यहाँ पर एक की दूंगा नोट, एंड नोट के अंदर मैं नोट पास करूंगा। एंड देन यहाँ पर मैं की दूंगा एक डिलीट, और डिलीट के अंदर मैं ऐसे कुछ भी पास कर सकता हूँ, फॉल्स पास करता हूँ, ट्रू पास कर सकता हूँ, है ना। डिलीट के अंदर मैं लिखा फॉल्स। सो ये चीज का मतलब क्या हुआ, चीज का मतलब क्या हुआ कि भाई जब भी मैं पॉप कर रहा हूँ ना, मैं एक मैप को ये कर रहा हूँ, रिटर्न कर रहा हूँ। मैप के अंदर जो मेरा नोट है, नोट इट विल
रिसेम्बल दैट के भाई मैंने नॉट को पास किया, मैं आपके अंदर मैं डिलीट इस डिलीट की के साथ कुछ वैल्यू पास दे रहा हूँ। इसका मतलब ये है कि भाई यूजर ने डिलीट दबाया, डिलीट के अगर डिलीट के साथ में नल दे रहा हूँ या फॉल्स दे रहा हूँ, इसका मतलब यूजर ने डिलीट नहीं दबाया। सिमिलरली अगर मेरे को डिलीट डिलीट के टाइम पे मेरे को पॉप करना है, तो मैं पॉप करूंगा, जो मेरा नोट रहेगा नोट की के साथ मैं पॉप करूंगा नल, एंड देन जो मेरा डिलीट डिलीट के लिए आई विल पॉप ट्रू। सो व्हाट विल दिस रिसेम्बल, इट विल शो दैट कि ना मैं पॉप कर रहा हूँ। Result is result will be of type map. Result is of type a map. Map will a type of map. This map will be like a string key and a dynamic value. A dynamic value. String key and dynamic value. So मैं वो क्या करना है? इस map में check करना है. इस map को पहले like check करना है कि null है कि नहीं. So मैं इसको नीचे लिख सकता हूँ. This result will be of type map. ठीक है, अब मैं यहाँ पर प्रिंट करके देखता हूँ। नोट टू में गया, नोट टू में जाके मैंने डिलीट दबाया, यस दबाया, तो यहाँ पे देखो इस पे एक मैप को प्रिंट किया, भले इसने एरर दिया, फिर एरर को इग्नोर कर सकते हैं हम। एंड देन मैं नोट टू के अंदर गया, सॉरी मैं एक बार इसको हॉट रिलोड करता हूँ। मैं यहाँ पर नोट टू के अंदर गया, अभी मैं यहाँ पर सेव दबाया, तो जैसे ही सेव दबाया यहाँ पे देखो इसने नोट के अंदर नोट दिया, डिलीट के अंदर नल दिया। सो फ्रॉम दिस मैप आई कैन आइडेंटिफाई दैट यूजर ने सेव दबाया या फिर यूजर ने डिलीट दबाया। सो अब मैं कैसे चेक करूँगा, मैं चेक करूँगा इफ दिस रिजल्ट का नोट, इफ दिस रिजल्ट का नोट इज नॉट इक्वल टू नल, नॉट इक्वल टू नल, दिस मीन्स के यूजर ने सेव बटन दबाया, दिस मीन्स के यूजर ने सेव बटन दबाया, तो मेरा जो रिजल्ट रिजल्ट के अंदर नोट है, तो दिस रिजल्ट विल हैव अ नोट विद दिस की, सो जो नोट है वो ये हो जाएगा, नोट इक्वल टू रिजल्ट ऑफ नोट। मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ, वेयर वेयर नोट इक्वल टू रिजल्ट ऑफ नोट, एंड देन मैं यहाँ पर रिजल्ट की जगह नोट को इंसर्ट करूंगा, यहाँ पर एक सेमी कोलन रहे क्या, एल्स अगर इफ एल्स इफ एल्स इफ रिजल्ट रिजल्ट ऑफ डिलीट डिलीट रिजल्ट ऑफ डिलीट नॉट इक्वल टू नल, इसका मतलब ये है कि भाई यूजर ने डिलीट दबाया, यूजर ने अगर डिलीट दबाया तो मुझे क्या करना है, मुझे बस इस नोट को रिमूव करना है, इस नोट को डिलीट करना है। डिलीट के लिए क्या क्या था मेरा लॉजिक, डिलीट के लिए मेरा लॉजिक ऊपर इंसर्ट में ही था, अपडेट में ही था, मैं इसी को लिए कॉपी पेस्ट कर सकता हूँ। अब मैं दबाऊंगा सेव, ठीक है, अब मैं एक बार हॉट रिलोड मार के देखता हूँ कि भाई ठीक है हमारा लॉजिक कैसा काम कर रहा है कि नहीं। तो आई हैव दिस नोट वन, नोट वन के लिए मैं गया, मैं डिलीट दबाया, यस दबाया, तो ये नोट हो गया डिलीट। अब मैं नोट टू के लिए गया, नोट टू के लिए मैं डिलीट दबाया, एंड देन यस दबाया, मेरा नोट टू भी डिलीट हो गया। मैं कुछ नोट ऐड करता हूँ, आई विल ऐड लेट्स से सॉरी नोट वन, एंड इनसाइड दिस आई विल राइट नोट वन, आई क्लिक ऑन सेव, सो ये हुआ नोट वन, हियर आई विल राइट नोट टू, इनसाइड आई विल राइट नोट टू, आई विल क्लिक ऑन सेव, ये भी हुआ, एंड देन आई विल अगेन राइट नोट थ्री, एंड हियर आई विल राइट नोट थ्री, ये हुआ सेव। अब जैसे मेरे को नोट टू को अपडेट करना है, मैं गया नोट टू में, नोट टू के नोट के अंदर मैं लिखा अपडेटेड अपडेटेड, अब मैं दबाया सेव, नोट टू का अपडेट किया, नोट टू अपडेट हो गया, ऊपर चला गया। जैसे आई वॉन्ट टू डिलीट दिस नोट थ्री, मैं गया नोट थ्री में, नोट थ्री में मैं दबाया डिलीट, एंड मैं दबाया यस, इससे मैं यस दबाया, मेरा नोट थ्री डिलीट हो गया। तो जैसा मेरा काम करना चाहिए, जैसा मेरा ऐप काम करना चाहिए, ऐसा मेरा ऐप काम कर रहा है। मैं इस रिजल्ट इस प्रिंट को हटा देता हूँ, का भी कुछ काम अच्छा नहीं है। एंड नोट पेज के अंदर
यहाँ पर एक प्रिंट था, इस प्रिंट को भी हटा देता हूँ। अब मैं इस नोट के अंदर गया, मैं डिलीट दबा के नोट दबाया, ठीक है, कुछ टेंशन नहीं। बैक दबाया, नोट टू वैसा वैसा ही है। नोट वन पे गया, नोट वन पे मैं बैक दबाया, कुछ टेंशन नहीं। नोट वन पे जाके मैं सेव दबाया, नोट वन ऊपर आ गया। मतलब कुछ चेंजेस हो। अभी देखो क्या हो रहा है कि नोट वन के अंदर कुछ चेंजेस किया नहीं था मैंने, और सेव दबाया, सेव दबाने के बाद भी नोट वन ऊपर चला गया। नोट टू के अंदर मैं अभी कुछ चेंजेस करने रहा हूँ, मैं सिर्फ सेव दबा रहा हूँ, तो नोट टू मेरा ऊपर चले जा रहा है। मतलब बिना कुछ चेंजेस किए भी मेरा नोट टू है ऊपर चले जा रहा है। वो लाइक कुछ कुछ एप्लीकेशन में ऐसा होता है कि भाई आप सेव बटन दबाओ ना, तो दिस दैट विल काउंट दैट, सेव बटन काउंट करना कि भाई कुछ अपडेट हुआ है। भले रियलिटी में कुछ अपडेट नहीं हुआ है कि मैं सिर्फ नोट टू के अंदर गया और मैं सेव दबाया, मतलब कुछ चेंजेस किया नहीं, चेंजेस नहीं किया, बट फिर भी इट रिसेम्बल्स दैट मैंने कुछ चेंज किया सेव बटन, इसलिए उसने ऊपर कराया। तो अगर आपको इस चीज को अवॉइड करना है, जैसे मैं नोट वन के अंदर गया, मैं कुछ चेंजेस नहीं किया, सेव दबाया, नोट वन ऊपर चला गया, आपको इस चीज को अवॉइड करना है। इस चीज को अवॉइड करने के लिए हम आएंगे होम पेज के अंदर। होम पेज के अंदर यहाँ पे है हमारा नोट, हमारा नोट लाइक दिस, इसका मतलब है कि इस इफ के अंदर जो भी काम हो रहा है हमारा, वो है नोट को अपडेट कर देगा। इस इफ के अंदर हम चेक कर सकते हैं कि भाई नोट के अंदर कुछ चेंजेस हुए कि नहीं। हम कैसे करेंगे, हम एक और इफ स्टेटमेंट लगा सकते हैं। इफ इफ लाइक हमारा जो रिसेंटली जो अपडेट होकर नोट आया है और जो रिजल्ट से आया है, सो दिस इज द अपडेटेड नोट। मैं इसका नाम भी चेंज कर सकता हूँ, अपडेटेड नोट। मैं इस अपडेटेड नोट को यहाँ पे भी लिख सकता हूँ, यह है मेरा अपडेटेड नोट। जो मेरा पुराना नोट था, पुरानी वैल्यू कहाँ पर है, पुरानी वैल्यू यहाँ पर है। पुरानी वैल्यू इज इनसाइड द नोट्स लिस्ट एट दैट इंडेक्स, एट नोट्स लिस्ट एट दैट इंडेक्स। तो मेरे को चेक करना है कि भाई कुछ चेंजेस हुआ है कि नहीं, वैल्यू चेंज हुआ है कि नहीं। सो उसके लिए सिंपल एक इफ कंडीशन यूज कर सकता हूँ। मैं चेक करूंगा इफ अपडेटेड नोट डॉट टाइटल, अपडेटेड नोट का मैं टाइप पहले डिफाइन कर देता हूँ, अपडेटेड नोट इज ऑफ टाइप नोट। सो अपडेटेड नोट डॉट टाइटल, टाइटल इज नॉट इक्वल टू, इज नॉट इक्वल टू, जो हमारा नोट्स है, नोट्स का टाइटल, नोट्स का इंडेक्स, जो हमारा ओल्ड नोट है, ओल्ड नोट ओरिजिनल वाला, इसका टाइटल, इसका टाइटल। इफ टाइटल इज नॉट चेंज, इफ टाइटल इज एक, अगर दोनों इक्वल नहीं, इसका मतलब क्या है कि टाइटल चेंज हुआ है। हमने टाइटल के लिए चेक कर लिया, अभी हमको सेम चीज नोट के लिए भी चेक करना है। सो आई कैन डायरेक्टली लेट अपडेटेड नोट डॉट नोट इज नॉट इक्वल टू नोट्स ऑफ इंडेक्स डॉट नोट। सो ये इफ कंडीशन क्या जाता है कि भाई अगर कुछ चेंजेस हुआ है, अगर सही में वैल्यू चेंज हुए, सही में वैल्यू चेंज हुई, तो मेरे को क्या करना है, मेरे को इस चीज को इम्प्लीमेंट करना है, इस चीज को कॉल करना है। सो मैं इसको इफ के अंदर डाल दिया, मैं इसको इफ के ब्रैकेट के अंदर डाल दिया। अब मैं दबाता हूँ सेव, ठीक है, मैं नोट टू के अंदर जाऊंगा, नोट टू के अंदर जाके सेव दबा रहा हूँ। देखो सेव दबाने के बाद भी नोट टू अपनी ही अपनी जगह पे, पहले क्या होता था, नोट टू सेव दबाने पे ना नोट टू ऊपर चला जा रहा था, अब नहीं हो रहा है। अब मैं नोट वन पे जाऊंगा, सेव दबाऊंगा, नोट वन पे कुछ चेंजेस नहीं। मैं एक न्यू नोट ऐड कर रहा हूँ, जैसे नोट थ्री, नोट थ्री, ठीक है, कुछ भी होने का स्पेलिंग, नोट थ्री ऊपर आया। अब मैं नोट टू पे जाके सेव दबाता हूँ, नोट टू वही के वही पर है। मैं नोट टू पे जाके कुछ अपडेट करता हूँ, अपडेटेड नोट डॉट डॉट लिखता हूँ, मैं सेव दबाता हूँ, तो मेरा नोट टू अपडेट हुआ, मतलब वैल्यू चेंज हुई, तो वो मतलब उसका मतलब है अपडेट हुआ है, तो वो ऊपर चला गया, ठीक है। सो ये है हमारा बेसिक इम्प्लीमेंटेशन फॉर दिस नोट। नोट मतलब हमारा जो आज का काम था कि भाई बेसिक फंक्शनलिटी ऐड करना सर्च की, सर्च के साथ साथ हमें एडिट करना था, व्यू करना था, डिलीट करना, जो कि हमने कर दिया। एक और चीज आपको डेमोन्स्ट्रेट करना है कि हम लाइक जैसे इफ आई एम सर्चिंग अ नोट, जैसे करंटली आई एम सर्चिंग, मैं अगर कुछ वैल्यू डाल रहा हूँ उसका मतलब मैं सर्च कर रहा हूँ। अगर मैं नोट लिख रहा हूँ, नोट ए, नोट वन, नोट वन कुछ है नहीं, नोट टू भी कुछ नहीं, नोट थ्री भी कुछ नहीं, नोट स्पेस वन, नोट स्पेस वन एक नोट वन लाके दे रहा है। सो करंटली आई एम सर्चिंग, एंड व्हाइल आई एम सर्चिंग, इफ आई गो इनसाइड दिस नोट एंड आई अपडेट दिस नोट, लाइक नोट वन अपडेटेड, अपडेट किया, सेव दबाया, तो यहाँ पे चेंजेस आ रहे हैं। अगर मैं इस चीज को बैक स्पेस करूँ, तो देखो चेंजेस यहाँ पर भी रिफ्लेक्ट हो जाए।
सो हमारा जो हमने काम किया था, हमने यहाँ पर क्या किया था कि जो भी हमारे नोट्स से सारे नोट्स वो ऑल नोट्स में सेव होंगे। जब भी मैं बिल्ड करूँगा, सो जब भी मैं बिल्ड करूँगा, सो आई विल सेव द सर्च रिजल्ट इनसाइड अ न्यू वेरिएबल एज नोट्स, एंड इफ द सर्चिंग इफ द यूजर इज नॉट सर्चिंग आई विल जस्ट टेक द ऑल नोट्स। सो ये जो हमारा लॉजिक है ये इस चीज के लिए सही काम कर रहा है कि भाई अगर मैं सर्च कर रहा हूँ, सर्च करते टाइम अगर मैं कुछ कर रहा हूँ उसके अंदर मैं सर्च करते टाइम डिलीट कर रहा हूँ, सेव कर रहा हूँ, कुछ भी कर रहा हूँ, तो जो यहाँ पर चेंजेस हो रही है वही अगर मैं सर्चिंग ऑफ करूँ, सर्चिंग ऑफ करने के बाद भी वो चेंजेस रिफ्लेक्ट हो रही है। दिस इज वॉट आई वॉन्ट टू कन्वे। कोई और भी बहुत सारे लॉजिक होते हैं सर्चिंग के, पर इसी लाइक आई फाइंड दिस लॉजिक इज वेरी इजी, एंड ये जो बाकी कॉम्प्लेक्सिटी से उसको भी हटा देता है। ठीक है, तो किसी को अभी कुछ डाउट है इसके अंदर? किसी को कुछ डाउट? हमारा जो आज का टारगेट था वो तो हमारा हो गया है, भी जो हमारा बचा है वो है सीधा इम्प्लीमेंटेशन ऑफ पैकेट। तो अभी क्या होता है ना कि हमारा जो ऐप है वो पूरा काम तो कर रहा है, हमारा एक नोड ऐड हो रहा है, नोड को अपडेट हो रहा है, डिलीट हो रहा है, लेकिन जब भी मैं अगर ऐप को हॉट रिस्टार्ट करूँ, रिस्टार्ट का मतलब क्या होता है कि ऐप को क्लोज करके वापस से ऑन कर, ये मतलब हॉट रिस्टार्ट है जो बटन है रिस्टार्ट करके ऑन कर। जैसे मैं क्लोज करके ऑन किया मेरा डेटा सारा उड़ गया जो मैंने डेटा ऐड किया था। जैसे अब मैं यहाँ पर ऐड कर रहा हूँ अगेन अ नोट, आई एम एडिंग नोट थ्री, एडिंग नोट थ्री, अब मैं दोबारा सेव, मेरा ये जो डेटा एक ऐड हुआ है, मैं नोट वन को अपडेट कर रहा हूँ, अपडेटेड में सेव दबा, तो मेरा कुछ चीजेस हुई, नोट टू को मैं डिलीट कर रहा हूँ, मतलब मैंने ऐप के अंदर कुछ चेंजेस किया हो, चेंजेस करने के बाद मैं ऐप को फिर से क्लोज करके ऑन करता हूँ, वाइप हो जाता है, और जैसा मैं क्लोज नहीं हो रहा डेटा परसिस्ट नहीं हो रहा है। सो हम सिर्फ जो भी हमारा डेटा, जो भी नेटवर्क कुछ इशू है, ठीक है, तो जो भी हम हमारा अभी काम हम जो भी हमारा काम कर रहे हो सेव नहीं हो रहा है, क्योंकि हम ये सब वेरिएबल में डेटा तो सेव कर लेते, पर वो वेरिएबल ना जब तक ऐप रन हो रहा है तब तक डेटा वो वेरिएबल के अंदर रहे। जैसे ऐप क्लोज हो जाता है मेमोरी से हट जाता है, सब डेटा उड़ जाता है। सो इसके लिए ना हम जो एप्लीकेशन होते हैं ना वो बैकएंड यूज करते हैं, मतलब जो डेटा को ना एक जगह पे स्टोर करते हैं, जो हमारी फिजिकल मेमोरी रैम से हटकर जो हमारी हार्ड डिस्क होती है उसके ऊपर, लाइक फोन के अंदर भी एक होती है रैम से हटकर। सो हम अभी ना फिलहाल उसके अंदर डेटा स्टोर नहीं कर रहे, सो टू स्टोर दैट डेटा फाइल सिस्टम इनटू मेमोरी आता है और एक क्लाउड पे भी स्टोर हो सकता है। ये जैसे कि बहुत सारे एप्लीकेशन होते हैं जो सिर्फ रिमोटली डेटा स्टोर करते हैं, बहुत सारे एप्लीकेशन होते हैं जो कि सिर्फ लोकली डेटा स्टोर करते हैं, लोकली मतलब सिर्फ फोन पे ही डेटा रहेगा। जैसे कि कोई भी ऐप हो, आपने अपने फोन में इंस्टॉल किया, आपने कुछ चेंजेस किया, आपके फोन में स्टोर होंगे, आपने दूसरे फोन में इंस्टॉल किया, आपको वो चेंजेस आपके दूसरे फोन में नहीं देखेंगे। वहीं पर जो ऐप रिमोट बैकएंड यूज करते हैं, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल इंस्टाग्राम हो या व्हाट्सअप हो, आपने आपके फोन में लॉग इन किया, उसको ओपन किया, आपके जो भी चैट्स थे, आपके ने जो भी वर्क किया था वो सब आपके फोन में दिखेंगे। आपने किसी दूसरे फोन के अंदर इंस्टॉल किया, उसके अंदर आपने आपका अकाउंट लॉग इन किया, तो उसके अंदर आपके सब डेटा दिखेंगे। ऐसा क्यों? क्योंकि जो डेटा है वो आपका एक रिमोट क्लाउड, रिमोट बैकएंड पे जाकर स्टोर हो रहा है, आप कहीं पर भी उसको एक्सेस कर सकते हो, मल्टीपल डिवाइस पे आप लॉग इन कर सकते हो, मल्टीपल डिवाइस जाएंगे उस डेटा से कनेक्ट करेंगे, उस डेटा बेस से डेटा लेंगे, उस बैकएंड से डेटा लेंगे, आपको शो करेंगे। तो हमारा जो नोट्स ऐप है, हम नोट्स हमारे नोट ऐप को भी हमको ऐसा ही बनाना है,
मतलब रिमोटली एक्सेसिबल, आप मल्टीपल डिवाइस पे एक्सेस कर सकते हो। वो एक लोकली बैकएंड यूज नहीं करेंगे, एक रिमोट बैकएंड यूज करेंगे। सो हम उसके लिए फायरबेस यूज करेंगे। लाइक हमने यहाँ पर डेटा सेव किया, वो डेटा जाके फायरबेस मतलब क्लाउड स्टोरेज से जाके सेव होगा। आप दूसरे दूसरे जगह पे इंस्टॉल करो, आप वहाँ पे लॉग इन करो, आपका डेटा वहाँ पर भी आ जाएगा। तो ये हमें कल के सेशन में करना है। कल का जो सेशन होगा प्रोबेबली वो हमारा लास्ट सेशन होगा, जिसके अंदर हमें बस कुछ ही चीज़ बस फायरबेस को इंटीग्रेट करना है। और उसके साथ साथ हमें और दो पेज लगेंगे, लाइक जो भी हमारा रिमोट बैकएंड होता है, रिमोट बैकएंड। सो रिमोट बैकएंड रिक्वायर्स सम काइंड ऑफ ऑथेंटिकेशन। लाइक इंस्टाग्राम पे भी सबसे पहले हमें लॉग इन करना पड़ता है, उसके बाद ही हम यूज कर सकते हैं। लाइक व्हाट्सएप पे भी सबसे पहले हमें लॉग इन करना होता है, उसके बाद यूज कर सकते हैं। सिमिलरली जो भी हमारे वेबसाइट्स होते हैं उसमें पहले लॉग इन करना होता है, उसके बाद ही हम हमारे डेटा, जो भी हमने डेटा स्टोर किया है, जो भी हमारे डेटा उसके अंदर स्टोर है, हमको उसको एक्सेस करना है, सबसे पहले हमको लॉग इन करना पड़ेगा। मतलब हमें ऑथेंटिकेट मतलब उस बताना पड़ेगा ऐप को कि भाई ठीक है, मेरे को ना मेरा ऐप, मेरे को मेरा डेटा चाहिए। आप उसमें लॉग इन करोगे, आप अपने आप को ऑथेंटिकेट करोगे, उसके बाद ही आपका डेटा देखेगा। तो फॉर दैट लॉग इन वी विल रिक्वायर लॉग इन एंड वी ऑल्सो रिक्वायर वन पेज कॉल्ड एज साइन अप। लाइक हमारा जो नोट्स ऐप है उसके अंदर आपको पहले अपना अकाउंट बनाना पड़ेगा, फिर आप उस अकाउंट के अंदर लॉग इन कर सकते हो। आपने लाइक इंस्टाग्राम डायरेक्ट लॉग इन करके स्टार्ट नहीं किया, आपने पहले उसके अंदर अकाउंट बनाया, साइन अप जिससे कहते हैं साइन अप, आपने पहले अकाउंट क्रिएट किया है, साइन अप किया है, एंड देन आपको यूज करना है अलग अलग डिवाइसेस में, अलग अलग जगह से, तो आप बस उसको लॉग इन करते हो। सो आपको UI बता दो अगर लॉग इन का। सो लॉग इन का UI हमारा बहुत बहुत सिंपल है, मैं तो एकदम सिंपल ही रखा हूँ। अगर आपको कुछ इसके अंदर चीजें ऐड करनी, आप अपने हिसाब से ऐड कर दो। लॉग इन का एकदम सिंपल एक टेक्स्ट रहेगा जो कि बताएगा कि भाई ये लॉग इन का पेज है, एंड दो फील्ड बटन आएगा जो कि लॉग इन करेगा। इफ द यूजर डोंट हैव पेज पे साइन अप पेज पे, सिमिलरली वी हैव पासवर्ड फील्ड एंड देन वी हैव अ बटन फॉर साइन। सबसे पहले जाएगा लॉग इन पेज पे, अगर उसके पास ले जाओ उससे, वो चले जाएगा सीधा होम पेज पे, और चले जाएगा सीधा होम पेज पे। सो UI के अंदर बस हमारे और दो पेज बचे। सो नाउ टाइम अप फिल हो रहा है, आई थिंक इट्स अराउंड 5:10 और हमने स्टार्ट किया था 3:10 को, एंड बीच में 15 मिनट्स का ब्रेक, सो इट्स लाइक ऑलरेडी 45 मिनट्स, 1 hour and 45 minutes। ओके, सो आप लोग अपने एंड पे, लाइक दिस इज लाइक अ सिंपल होमवर्क, हमने जितना भी अभी पेज बनाया, लाइक अपने दो टेक्स्ट फील्ड कैसे यूज करने हमने देख ही लिया, हमने यहाँ पर देख लिया, पर हमारा जो एड नोट पेज है वहाँ पर ही हमने देख लिया कि भाई दो एक सिंपल कॉलम ले आओ, एक के नीचे एक डेटा आपको लाना है। आपको बस सिंपली आप अपने एंड पे ट्राई कर सकते हो कि आप कैसे इसे इंप्लीमेंट करो, और कल हम फटाफट से ये आगे साइन अप एकदम सेम ही दिखते हैं, हम कोड को कॉपी पेस्ट कर लेंगे, उसके बाद हमारा जो बैकएंड है हम बैकएंड को सेटअप करें। ठीक है, तो अभी किसी को कुछ डाउट है तो आप अभी भी पूछ सकते हैं, लेकिन ऑफिस से रिशेयर करता हूँ, कुछ डाउट है तो पूछ लो, नहीं तो हम यहीं पर एंड कर देते। सो हियर इज द लिंक, I guess. So I think it's time to end our session. Like, we have created this page right before the next session. हमने login sign up page नहीं बनाया, हमने पहले हमने home page बनाया था, and then हमने we have created this home page like app में बता देता हूँ। सो वी हैव क्रिएटेड दिस होम पेज एंड वी हैव क्रिएटेड दिस एड नोट पेज, एंड टुडे टुडे व्हाट क्या होगा एंड दैट ऑल
and then we have created this. So we have to create it. If you find it easy, like this is just easy layout, you can implement it very easily using column and text field and alt text. But if you find it difficult, you can just ask personally or in the group, like how to, like if you find or bump into any kind of issues, you can just ask.